السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فيا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. امام احمد رضا خان ٹرانسلیشن موومنٹ کی جانب سے ہم آپ سبھی ناظرین کا اور جو یہ ویڈیو بعد میں دیکھنے والے ہیں ان کا خیر مقدم کرتے ہیں. تو جیسا کہ آپ کو معلوم ہے، آج کا جو ٹاپک ہے، آج کا جو ایشو ہم اس لائیو سیشن پر ڈسکس کرنے والے ہیں، وہ ایک ایسے مدے سے جڑا ہوا ہے جو پچھلے سو سال سے یعنی شیخ احمد رضا خان رحمۃ اللہ کا وفات 1921 میں ہوئی تھی، تو ابھی 2021 میں ان کے 100 سال پورے ہونے والے ہیں. تو تب سے لے کے ابھی تک اس مدے پر بہت کچھ کہا گیا، بہت کچھ لوگوں نے اس پر کلام کیا. تو آج ہم ان پچھلے 100 سالوں میں جو بھی ہوا ہے، انشاءاللہ اس کو پوری طریقے سے، جو اعلیٰ حضرت کے خلاف ہیں، جو ان کی کتابوں کو نہیں سمجھتے ہیں، جو ان کی امپورٹنس کو نہیں سمجھتے ہیں کہ ان کی کتابیں جو انہوں نے اس مدے پر لکھی ہیں ان کی کیا کریٹیکل امپورٹنس ہے آج کی دنیا میں، یا پہلے کے زمانے میں بھی کیا امپورٹنٹ تھی. یہ اس لیے ہے کہ ہم نہیں سمجھ سکے کہ ہسٹری آف جو ایسٹرونومی ہے اس کے اندر کتنے اتار چڑھاؤ آئے ہیں، کتنے اپ اینڈ ڈاؤنس آئے ہیں، ایک دوسرے کی کتنی کریٹیک ہوئی ہے، تب جا کر آج ماڈرن ایسٹرونومی جہاں ہے اس جگہ پر پہنچی ہے. سو آج کا جو ہمارا مین آبجیکٹیو ہے وہ ہم آپ کے سامنے ڈسکس کر رہے ہیں. سو آج ہمارے پاس ٹوٹل 7 آبجیکٹیو ہیں جو ہم لائیو سیشن میں کور کریں گے. تو آپ کیونکہ یہ بحث جو تھوڑی اکیڈمک ہے، تو اس میں تھوڑے ٹیکنیکل ٹرمس آئیں گے، ایسٹرونومی کے، فزکس کے، میتھمیٹکس کے، ہسٹری آف ایسٹرونومی کے، اسلامک ایسٹرونومی کے، ماڈرن ایسٹرونومی کے، تو تھوڑی ٹیکنیکل ورڈ ہے اور تھوڑی ٹیکنیکل بحث بھی ہوگی اس میں. مگر کیونکہ جو ہمارے ناظرین ہیں وہ سب کے سب تو ٹیکنیکل ٹرمس نہیں جانتے ہیں، نہ وہ ایسٹرونومی جانتے ہیں، تو ہم اپنی اس لائیو سیشن کو، اس بحث کو بہت ہی جنرل رکھیں گے. اس سے میری مراد یہ ہے کہ میں بہت ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا، مگر میں آپ کو اگزامپل ضرور دوں گا تو تاکہ جو طلبہ ہیں جو اس کی سمجھ رکھتے ہیں انشاءاللہ وہ پھر اس کا مطالعہ کر سکیں. اور میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں یہ شاید آپ نے پہلے نہیں سنی ہوگی، اور اس طریقے سے جس طریقے سے شیخ احمد رضا خان نے پوری ہسٹری آف ایسٹرونومی کو اپنی کتابوں میں درج کیا ہے، اس پر بحث کی ہے، وہ شاید آپ کے معلومات میں نہ ہوں، ہمارے جو بڑے اسکالر ہیں ان کے معلومات میں بالکل ہوگی. سو پہلا جو مدعا ہے ہمارا وہ ہے کہ ایشو آف ارتھ موشن ہے کیا، تو اس کو میں پہلے ڈسکرائب کروں گا. دوسرا یہ ہے کہ اسکالر جو آج کے زمانے میں، ابھی جو اس 2-3 سالوں میں جو بحث ہوئی ہے، خاص کر اس سال میں، ان کے ڈفرینٹ اوپینینس کیا ہیں، کیا نظریہ ہیں. پھر تیسرا میں ڈسکرائب کروں گا کوپرنیکن ایسٹرونومی اینڈ مراگھا اسکول. مراگھا اسکول کیا ہے میں یہ آپ کو بتاؤں گا، اسلامک ایسٹرونومی اور آن گوئنگ ڈبیٹ جو آج کے زمانے موجودہ حالات میں جو اکیڈمک ورلڈ میں تھرو آؤٹ دا ورلڈ جو ڈبیٹ ہو رہی ہے اسلامک ایسٹرونومی کو لے کر، اس کو میں ڈسکرائب کروں گا. پھر شیخ احمد رضا خان رحمۃ اللہ کی جو کتابیں ہیں، جو فوز المبین ہے، اور پھر الکلمۃ الملہمہ ہے، نزول آیت فرقان ہے، اور معین مبین ہے، وہ امپورٹنس آپ کو یہ تھرڈ پوائنٹ جب آپ سنیں گے، یہ جو اسلامک ایسٹرونومی اور جو آن پوائنٹ ڈبیٹ ہے، اس کے بعد آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ شیخ احمد رضا خان نے وہ کتاب لکھ کر کیا احسان کیا ہے امت پر. پانچواں پوائنٹ ہے کرٹیک آف سم اسپیسیفک اسکالرز. تو اس میں ہم خاص کر
मिर्जा इंजीनियर जो है उसने अभी हाल ही में एक वीडियो बनाई थी शेख अहमद खान के ऊपर, क्या जमीन साकिन है। उसमें उनको कुछ साइंस तो आती है नहीं, ना फिलोसफी ऑफ साइंस आती है, ना मैथमेटिक्स, ना एस्ट्रोनॉमी, कुछ भी नहीं, बस एक आयत को लेके बैठ गए और बस क्रिटिक करना शुरू कर दिया। और फिर हमारे बुजुर्गों पर, अल बैरूनी पर इल्जाम लगाया, फिर आला हजरत पर इल्जाम लगाया, तो मैं उसको बहुत सही तरीके से रिफ्यूट करूंगा। मैं छठा पॉइंट है द कुरानिक वर्स ऑफ यमसिक, जो आयात है कुरान की, इन अल्लाह यमसिकु समावाति वल अर्ध अन तज़ुरा, उसके ऊपर बहस करेंगे, क्योंकि आला हजरत की जो एक उन्होंने नया प्लानिटरी सिस्टम दिया है, सोलर सिस्टम जिसको हम कहते हैं, उसकी बुनियाद रखी है, और उसकी बुनियाद ये आयत है द कुरानिक वर्स यमसिक। और फिर जो सातवां पॉइंट है शेख अहमद रज़ा पोस्टुलेट ऑफ द इस्लामिक प्लानिटरी थ्योरी, तो इसके अंदर मैं जो प्लानिटरी थ्योरी शेख अहमद रज़ा खान ने प्रपोज की है उसको मैं आपके सामने रखूंगा, जो अभी तक ये वर्ल्ड के सामने नहीं आए थे, तो वो मैं आपके सामने पेश करूंगा। तो हमारे ये सात मुद्दे हैं। ये सेशन थोड़ा थोड़ा लंबा हो सकता है, मगर आपके लिए बहुत ज्यादा इंफॉर्मेटिव होगा इंशाल्लाह। आप गौर से इस पूरे सेशन को सुने, मैं आपको काफी हवाले दूंगा, कोटेशन दूंगा, तो आप उसको, अगर तलबा हैं, स्टूडेंट हैं, या हिस्ट्री के हैं, या मॉडर्न साइंस के हैं, फिलॉसफी के हैं, या मुतकल्लिमीन हैं, उलूम कलाम के हैं, रेशनल साइंसेस की जो भी हैं, वो उसको नोट करते चले, इंशाल्लाह हम उस पर बहुत ही अच्छे तरीके से उसको गुफ्तगू करेंगे। तो हम अपना सेशन शुरू करते हैं। ये टाइम लाइन है शेख अहमद रज़ा खान की, कि वो 1856 में उनकी बर्थ हुई है बरेली में, और 14 साल की उम्र में वो मुफ्ती बन गए। और फिर 14 साल से लेकर 51 ईयर तक उन्होंने किताबें लिखी हैं, दीन का काम किया। 1900 स्टार्टिंग ऑफ 20th सेंचुरी, इसी वक्त इनको आला हज़रत को मुजद्दिद डिक्लेयर कर दिया गया था, अरब कॉन्टिनेंट में भी और सब कॉन्टिनेंट में भी 1900 में। फिर उनकी जो वफात हुई 1921 में हुई है, तो टोटल 51 साल के अरसे में उन्होंने तकरीबन मोर देन 1000 स्मॉल एंड छोटी और बड़ी किताबें लिखी हैं, और मोर देन 56 ब्रांचेस ऑफ नॉलेज में लिखी। तो उसमें उनकी 30 वॉल्यूम फतवा की किताब है, फिर कंसुल ईमान है, फिर इमाम इब्ने आबिदीन शामी की जो रद्दुल मुख्तार है उसकी क्रिटिक शेख अहमद रज़ा खान ने जद्दुल मुख्तार अला रद्दुल मुख्तार लिखी है, जो 5 to 6 वॉल्यूम्स में है कॉमेंट्री। फिर ऐसे ही उन्होंने सैकड़ों जो किताबें हैं, जो हमारे अकाबरीन की किताबें हैं डिफरेंट ब्रांचेस में, उनकी कॉमेंट्रीज लिखी हैं। इंशाल्लाह अगर मौका मिला तो मैं उन कमेंट्रीज के आपके नाम, आपको नाम भी बताऊंगा मैं, और खासकर हमारा जो आज का जो मुद्दा है वो आला हजरत रहमतुल्लाह की साइंस की नॉलेज पर है, साइंस की डिबेट पर है। तो अब हम आते हैं कि व्हाट इज द इश्यू ऑफ अर्थ मोशन, ये इश्यू ऑफ अर्थ मोशन है क्या असल में। ये पिक्चर आप देख रहे हैं, ये आर्टिफिशियल डिपिक्शन है मिल्की वे गैलेक्सी, मिल्की वे गैलेक्सी जो हमारी गैलेक्सी में हम हैं। अब साइंस आज जहां पर पहुंची है वो ऐसा कहती है कि जो मिल्की वे गैलेक्सी में कहीं इस तरफ, यहाँ अर्थ इस जगह पर है और वो मूव कर रही है, एटसेट्रा एटसेट्रा। सो प्रॉब्लम ये है कि एंशियंट एस्ट्रोनॉमी यानी बेबीलोनियन से लेकर कॉपरनिकन एस्ट्रोनॉमी तक, यानी कॉपरनिकस तक, ये दौर जो था उसमें जो एस्ट्रोनॉमी थी और जो प्लानिटरी थ्योरीज के जो मॉडल्स थे, जो प्लानिट की मोशन को, उनके मूवमेंट को डिस्क्राइब करते थे, वो थे जियोसेंट्रिक। जियो मीन्स अर्थ होता है, तो मतलब अर्थ सेंटर थे, उसके बेस पे
प्लानिटरी थ्योरीज को बनाया गया। कॉपरनिकस आने के बाद उसने क्या किया कि उसने सन को रिप्लेस कर दिया अर्थ से, यानी सन को सेंटर में लेके आया और अर्थ को बाहर की तरफ ले गया सन के प्लेस पे, और बताया कि अर्थ भी बाकी प्लैनेट्स की तरह एक प्लैनेट है और वो मूव करता है। तो ये डिबेट बड़ी चली कि अर्थ साकिन है या नहीं है। तो आला हजरत का जो पहलू था, आला हजरत ने ये कहा कि अर्थ जो है वो साकिन है। साकिन जब मैं कह रहा हूं तो उनकी मुराद ये है कि ना वो ऑर्बिटल मोशन करती है, यानी जो इलिप्टिकल मोशन जो मॉडर्न साइंस कहती है, ना वो करती है, ना एक्सियल मोशन करती है, यानी जो अपनी एक्सिस के चारों तरफ घूमना उस पे, वो भी नहीं करती। तो अब जब ये मुद्दा भी इस साल बड़े जोरों पर आया, तो इसमें स्कॉलर्स जो हैं वो उन्होंने अपनी अपनी राय रखी आला हजरत के ताल्लुक से और इश्यू ऑफ अर्थ मोशन के ताल्लुक से। तो इसमें तीन तरीके के हैं ओपिनियन है स्कॉलर्स के। एक है वहाबी। वहाबी लोगों ने क्या, जब उनसे ये पूछा गया तो वहाबी लोगों ने ये कहा कि अल्लाह ताला तो साइंस की बहस करता ही नहीं कुरान में, क्योंकि कुरान जो है वो साइंस की किताब नहीं है। ये जिमनन जो ना ऐसे ही बस बात करते करते आयत आते रहते, एक चीज सूरज और चांद के बारे में भी बोल दी और चांद सितारों के बारे में बोल दी और कायनात के वजूद के बारे में बात करे, साइंस की किताब होंगे। अब इनका ये जो आर्गुमेंट है, इनकी प्रॉब्लम इल्मुल कलाम से है, मुतकल्लमीन से है, क्योंकि ये चाहते हैं कि कुरान को सिर्फ टेक्स्ट से पढ़ा जाए, यानी जो लिखा है बस उसी को बिलीव कर लो। और इस आर्गुमेंट के तहत इन्होंने खुदा को उसकी कायनात से जुदा कर दिया, क्रिएशन को क्रिएटर से जुदा कर दिया। तो अगर कुरान में साइंस की बहस नहीं है, साइंस की बहस ये नहीं है कि वो ग्रेविटेशनल लॉ को उसमें फिजिकोलॉजी M1 M2 बाय आर स्क्वायर को डिस्कस करने जा रहा है। कुरान एक प्रिंसिपल की किताब है, क्योंकि अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है कि इसमें हर हर चीज का रोशन बयान है और हमने कोई भी चीज कुरान में नहीं छोड़ी है। तो जब कोई भी चीज कुरान में नहीं छोड़ी है, तो आप कौन सी मेथड के बुनियाद पर ये कह रहे हैं कि कुरान में प्रिंसिपल्स ऑफ साइंस भी नहीं हो सकते? आपके ये आर्ग्यूमेंट के बुनियाद पर आपने पहली बात यह है कि क्रिएटर को क्रिएशन से जुदा कर दिया, मतलब अब जो क्रिएशन है वो खुदा के होने की दलील नहीं हो सकती, क्योंकि जब आप क्रिएशन पे गौर व फिक्र करोगे ही नहीं, जो कि कुरान ने कितनी बार कहा है कि आप क्रिएशन पे गौर व फिक्र करो, इसमें अक्ल वालों के लिए निशानियां हैं। और इसी की बुनियाद पर जो खुदा के एग्जिस्टेंस के वजूद के जो तीन आर्ग्यूमेंट हैं, जिसको ऑन्टोलॉजिकल आर्ग्यूमेंट, कॉस्मोलॉजिकल आर्ग्यूमेंट, टेलियोलॉजिकल आर्ग्यूमेंट कहते हैं, तो इसमें से जो टेलियोलॉजिकल आर्ग्यूमेंट है वो यूनिवर्स के डिजाइन पे बहस करता है, कॉस्मोलॉजिकल आर्ग्यूमेंट है जो यूनिवर्स की क्रिएशन पे बहस करता है। तो अगर आप ये कह रहे हैं कि साइंस का कोई प्रिंसिपल भी नहीं है या साइंस की बात नहीं करता, तो आपने ये खुदा की एग्जिस्टेंस के दो जो आर्ग्यूमेंट है, कॉस्मोलॉजिकल एंड टेलियोलॉजिकल, उसको तो सीधे से रद्द कर दिया, सीधे से रद्द कर दिया। अब फिर इसके अलावा दूसरी बात क्या कही? जब इस चीज को आपने रद्द कर दिया, तो आपके पास क्या बचा खुदा की वजूद को साबित करने के लिए? और फिर आप ये कहेंगे, आपने ये भी कहा, वहाबी लोग ये भी कहते हैं कि जो साइंस की जो चीजें हैं उसको हम फेस वैल्यू पे नहीं ले सकते, मतलब उससे हम अकीदे नहीं बना सकते। ये तो एक और अजीब बात है, क्योंकि अगर जो चीजें आयत मोहकम हैं उससे अकीदा बनाने में कोई हर्ज नहीं है। और ये जो आले सुन्ना वल जमात के स्कॉलर से अभी मैं आपको बताऊंगा इशू ऑफ अर्थ मोशन पर उन्होंने क्या कहा है। तो वहाबियों का यह अकीदा, तो वो सीधे से बहस ही नहीं करते। तो इन्होंने जो मिराकल ऑफ कुरान है, जो पूरा प्रोजेक्ट है जिसमें थ्योरीज को बताया गया कि कुरान में मौजूद थी, इन्होंने सीधा उसका इनकार भी कर दिया। मतलब जो स्कॉलर्स उस फील्ड में लगे हुए हैं, तो उनकी तो सारी मेहनतें रायगा गई। बहरहाल दूसरे आते हैं अहले हदीस। अहले हदीस लोग क्या करते हैं, ये ऐसा फिरका है जिसके पास अपनी कोई मेथड नहीं है, इनको वे ऑफ आर्ग्यूमेंट ही नहीं आता कि आर्ग्यूमेंट कैसे करना है। और अहले हदीस में से
इस मुद्दे पर मिर्जा इंजीनियर ने जो वीडियो बनाया था उसमें मुझे दोस्तों ने लिंक शेयर किया कि आप इसको सुने, तो मैंने सुना, तो मतलब वो 1 घंटा 16 मिनट की जो लेक्चर है, मतलब वेस्ट ऑफ टाइम था, क्योंकि उनको कुछ नहीं पता इस फील्ड के बारे में। अब उन्होंने सीधा सीधा ये कह दिया, अल बैरूनी ने मोशन अर्थ मोशन की बात की है, आयत युमसिक में जो परिंदों के साथ में उड़ने का जो तस्करा है उसमें भी युमसिक का इस्तेमाल हुआ है। फिर उन्होंने कह दिया कि वॉल्यूम ऑफ अर्थ जो है वो आला हजरत ने कैलकुलेट नहीं किया है, इमाम गजाली ने 160 कहा है, बुजुर्गी उनकी चले, मतलब डिफरेंट डिफरेंट थिंग कहे हैं। अभी मैं आपको बताऊंगा एक एक आर्ग्यूमेंट कोट करके मैं बताऊंगा कि इसने कौम को कितना गुमराह किया है, कौम से कितना झूठ बोला है। तीसरा आते हैं बरेलवी। अब बरेलवी हजरात जो है उसमें दो हैं, एक वो है जो आला हजरत की पोजिशन के साथ हैं, यानी कि अर्थ साकिन है ये मानते हैं, मगर वो लोग क्या करते हैं कि वो जो आर्ग्यूमेंट कोट करते हैं फौज मुबीन में से, यानी जो परिंदे अगर दो तरफ उड़ेंगे तो एक की दूरी जो है वो ज्यादा होनी चाहिए, एक की कम होनी चाहिए, आला हजरत ने इस आर्ग्यूमेंट का क्रिटिक की अपनी किताब में फौज मुबीन में, उसको मॉडिफाई किया है, मगर आप बता रहे हैं कि आला हजरत का आर्ग्यूमेंट है, नहीं है ऐसा, उसकी क्रिटिक की है। और दूसरा यह है कि जो आला हजरत के जो मसलक है यार साथी में उसके खिलाफ है, तो वो ये कहते हैं, वो साइंस की बहस लेके आते हैं कि देखो साइंस ने ये साबित कर दिया है कि पेंडुलम जो है वो आर्ग्यूमेंट है, एबरेशन ऑफ ब्रेन है जिससे अर्थ मोशन को साबित किया जा सकता है। ऐसा कुछ नहीं है, मैं अभी आपको बताता हूँ, क्योंकि इश्यू ऑफ अर्थ मोशन जो है वो ऑब्जर्वेशन से रिलेटेड ही नहीं है, ऑब्जर्वेशनल एस्ट्रोनॉमी से अर्थ मोशन को साबित नहीं किया जा सकता। अभी मैं आपको बताऊंगा कि ऑब्जर्वेशन और उसकी फिलोसॉफिकल जो एक्सप्लेनेशन है उसका कॉज इसमें कितना डिफरेंस है। और जो दूसरा ग्रुप है जो मैंने बताया कि जो उनका रद्द करता है वो ये सब आर्ग्यूमेंट कोट करते हैं, फिर बताते हैं कि हमारे और स्कॉलर्स ने कहा है कि ये इश्यू पे ज्यादा बहस नहीं करनी चाहिए। तो आप ये बातें समझ लें, फिर मैं आपको मैं बताऊंगा कि कितना कॉन्ट्रडिक्शन है, और ये आला हजरत की पोजीशन को समझ ही नहीं पाए, उन्होंने जो किताब लिखी है शायद उसका मुताला ढंग से नहीं किया, और ये मिर्जा इंजीनियर ने तो पढ़ी नहीं, किताब ही नहीं पढ़ी वो। अब मैं आगे चलता हूं, अगर मैं इन तीनों स्कॉलर्स की, तीनों लोगों की, अगर मैं इनके आर्ग्यूमेंट को रद्द करना चाहूं कि जो ये कहते हैं कि जो मॉडर्न साइंस है उसने साबित कर दिया है कि अर्थ घूमती है, अगर मैं इसको रद्द करना चाहूं तो मैं भी एक कोटेशन में आपको पढ़ के सुनाऊंगा, और वो कोटेशन सुनने के बाद ये जितने भी आर्ग्यूमेंट है कि साइंस ने अर्थ मोशन को साबित कर दिया है ये खत्म हो जाएंगे, हम अपना सेशन यहीं पे खत्म कर सकते हैं। तो पहले मैं आपको वो कोट सुनाता हूँ ताकि आपको समझ में आए कि आखिर में आला हजरत ने जो इतनी शदीद तरीके से और इतनी डिटेल में जाके जो स्टडी की है, जो क्रिटिक की है, उसके माने क्या है, उसका फलसफा क्या है, उसकी रीजनिंग क्या है, क्योंकि आप लोग नहीं, आपको नहीं समझ आ रहा है कि अर्थ मोशन का मुद्दा क्या है। अब मैं बताता हूं आर्ग्यूमेंट, ये मैं कोट कर रहा हूं स्टीफन हॉकिंग्स को, स्टीफन हॉकिंग्स की लास्ट किताब जो आई थी द ग्रैंड डिजाइन, उस पे पेज 47 पर वो लिखते हैं, सो विच इज रियल द प्टोलेमिक और कॉपरनिकन सिस्टम, ऑल्दो इट इज नॉट अनकॉमन फॉर पीपल टू से दैट कॉपरनिकस प्रूव प्टोलेमी रॉन्ग, दैट इज नॉट ट्रू एज इन द केस ऑफ अवर नॉर्मल व्यू वर्सेज दैट ऑफ द गोल्ड फिश, one can use either picture true as a model of the universe, for our observation of the heavens can be explained by assuming either the earth or the sun to be at rest. Stephen Hawking ka ye quote ye kehna cha raha hai, heavens ki jo planets ki positions jo hain unke observation ke liye, unki calculation ke liye
चाहे आप अर्थ को सेंटर में रखो चाहे सन को सेंटर में रखो, ये दोनों चीजें सही है। तो आप बताइए कि जो लोग, जो स्कॉलर ये मान के चल रहे हैं कि मॉडर्न साइंस ने साबित कर दिया, तो स्टीफन हॉकिंग्स का ये कमेंट, ये स्टेटमेंट, ये कितना हैवी है अपनी वजन में, अपने एक्सप्लेनेशन में। उन्होंने बता दिया दोनों मॉडल सही है, मगर ये आप पहाड़ के ऊपर चढ़ के ना, जो टिप होती है वहां पर बैठ के ये स्टेटमेंट पढ़ रहे हैं, जबकि पूरे पहाड़ जो है उसकी फाउंडेशन तक आपको समझना पड़ेगा कि स्टेटमेंट का सही मतलब क्या है, क्योंकि मैं वहां भी नहीं हूं कि आपको ये स्टेटमेंट कोट करके और बता के गुमराह करके चला जाऊं। यहाँ पर जो स्टीफन हॉकिंग्स का मतलब है, मैं भी आपको समझाऊंगा तो आपको समझ आएगा कि ये क्या कहना चाह रहे हैं, क्योंकि कि ऑब्जर्वेशन के बुनियाद पर अर्थ मोशन को साबित नहीं किया जा सकता, ये इम्पॉसिबल है। अब हम चलते हैं, प्टोलमिक जो मॉडल है, प्टोलमिक मॉडल उसको कहते हैं जिसमें अर्थ जो है वो सेंटर में है और स्टैटिक है, साकिन है, वो नहीं घूमती है। अब ये स्टार्ट कहाँ से होती है, तो जो जियोसेंट्रिक मॉडल है उसके अंदर कई सारे पहलू हैं, तो उसमें सबसे बड़ा पहलू ये है कि एरिस्टोटल ने कहा था कि बात एरिस्टोटल से स्टार्ट होती है। तो मैं अभी आपको स्टीफन हॉकिंग सुनाया 2012 की किताब से, वो क्या कहते हैं। अब मैं आपको सीधा ग्रीक एस्ट्रोनॉमी पे ले जाता हूँ, एरिस्टोटल से, जहां से शुरुआत हुई। एरिस्टोटल ने कहा कि जो मोशन है, मोशन की जो नेचुरल फॉर्म है वो दो है, एक है लीनियर मोशन यानी लाइन में, और दूसरा है सर्कुलर मोशन। तो ये जो मैंने कोट किया है एरिस्टोटल, उनकी किताब है डी कैलो ऑन द हेवंस, बुक 1 में, पार्ट 2 में वो लिखते हैं कि ऑल नेचुरल बॉडीज एंड मैग्नीट्यूड्स वी होल्ड टू बी एज सच कैपेबल ऑफ लोकोमोशन बाय नेचर, वी से इज देयर प्रिंसिपल ऑफ मूवमेंट, बट ऑल मूवमेंट दैट इज इन प्लेस ऑल लोकोमोशन एज वी टर्म इट, इट इज आइदर स्ट्रेट और सर्कुलर और अ कॉम्बिनेशन। यानी सर्कुलर मोशन को प्लानिटरी मोशंस का और ऑर्ब्स का, ऑर्ब जो प्लानिट जिसके जिसका सहारा लेकर सर्कल करते हैं उसको ऑर्ब्स कहा जाता है। मैं अभी आपको आगे बताऊंगा इसके लिए थोड़ी देर। तो जो प्लानिट ऑफ मोशन है वो सर्कुलर में होना ही एरिस्टोटल का आर्ग्यूमेंट था। अब इस एरिस्टोटल के आर्ग्यूमेंट की बुनियाद पर प्टोलमी उसके बाद में जो आया उसने एक मैथमेटिकल मॉडल तैयार किया। तो उसकी जो किताब है उसके रियल नाम द मैथमेटिकल सिंटेक्स है, मगर जब बगदाद में 800 AD में जब ट्रांसलेशन मूवमेंट शुरू हुआ, ट्रांसलेशन मूवमेंट बैतुल हिकमा में, द हाउस ऑफ विजडम जिसे कहते हैं बगदाद के अंदर, तो उसमें दुनिया भर की किताबें, ग्रीक की किताबें, मेसोपोटामिया और फिर इंडियन, चाइनीज, जहां जहां किताबें थी वो सब वहां पर लाई गई, और तकरीबन 300 साल तक ट्रांसलेशन हुआ सब किताबों का। तो उसमें प्टोलमी की किताब भी थी, उसका ट्रांसलेशन हुआ और उसको नाम रखा गया उसका अलमेजेस्ट। और दूसरी किताब जो प्टोलमी ने लिखी थी वो प्लानिटरी हाइपोथेसिस। तो अलमेजेस्ट में उन्होंने क्या किया कि सर्कुलर मोशन को बेस माना और उसके बेस पर सारे प्लैनेट की जो पोजीशन है, उनका मोशन है, उसको मैथमेटिकल जो मॉडल्स हैं उसके हिसाब से डिस्क्राइब किया इन अलमेजेस्ट में। तो ये जो यहाँ पर आप देख रहे हैं, अब इसमें फंडामेंटल प्रॉब्लम क्या थी इस मॉडल में, कि ये जो सर्कल है ये वाला, ये जो आप देख रहे हैं चल रहा है, इसको डिफरेंट बोलते हैं। अब ये सर्कुलर है, ये यहाँ पे जो है वो एपिसाइकल है, और ये जो बॉडी दिख रही है यहाँ पे ये प्लानिट है, यानी कोई आप मार्स मान लीजिए ये यहाँ पे है। तो ये जो प्लानिट है वो ऐसे घूमता है इस एपिसाइकल पर, और ये पूरा जो सिस्टम है ये मूव करता है इस तरफ, समझ रहे हैं। तो प्लानिट जो है, ये बॉडी प्लानिट, वो सीधा डिफरेंट पे
मूव नहीं करता, वो पहले एपिसाइकल पे मूव करता है चारों तरफ क्लॉकवाइज, और फिर डिफरेंट पे ये एंटी क्लॉकवाइज मूव करता है। अब देखें इस डिफरेंट का जो सेंटर है वो यहाँ होना चाहिए, वो ये है, अर्थ की पोजीशन है यहाँ, मगर ऑब्जर्वेशनल जो डेटा है उसमें ये होता है कि जो सन है एक पॉइंट जब आता है कि वो अर्थ से सबसे ज्यादा दूर होता है। तो आप ये देखेंगे ये जो एपोजी है, ये वाला एपोजी, ये सबसे दूर है, और आप नीचे आएंगे पेरिजी तो ये सबसे करीब है अर्थ के। दो दो पॉइंट आते हैं जब सन रिवोल्यूशन करता है अपनी ऑर्बिट पर, तो इस पॉइंट के बुनियाद पर तो ना अर्थ जो है इस डिफरेंट के सर्कल में है, और ना ये जो खुद सर्कल है ये जस्टिफाई कर पा रहा है कि एपोजी और पेरिजी इस सर्कल के चारों तरफ घूम रहे हैं। तो प्टोलेमी ने कहा कि ये दोनों चीजें तो साबित नहीं हो रही हैं, तो उसने एक नया पॉइंट क्रिएट किया, इक्वेंट। तो ऑब्जर्वेशन के बुनियाद पर उसने ये कहा कि जो सारे प्लैनेट हैं, मर्क्यूरी है, वीनस है, मार्स है, जुपिटर है, वो सब इक्वेंट के चारों तरफ घूम रहे हैं। इक्वेंट के चारों तरफ जब घूम रहे हैं लोग, इसका मतलब ये हुआ कि जो प्लैनेट का रिवोल्यूशन है, प्लैनेट का रिवोल्यूशन वो सेंटर ऑफ सर्कल में नहीं है। अब ये कैसे पॉसिबल है, ये कैसे पॉसिबल है कि एक स्फेयर जो है, अगर कोई गोला है स्फेयर, वो अपनी एक्सिस पर मूव ना करके, अपनी एक्सिस यानी ये इस पे मूव ना करके वो उससे ऑफसेट, यानी ये जो डिस्टेंस ये डिस्टेंस इतनी, ये डी, इतनी दूर रहकर इस एक्सिस पर मूव करे, रोटेट करे, और ये फिजिकली इम्पॉसिबल, क्योंकि स्फेयर जो है जब वो रोटेट करेगा तो वो अपने सेंटर से जो एक्सिस जाएगी उसके चारों तरफ रोटेट करेगा, ना कि वो सेंटर से ऑफसेट कुछ दूर पर एक और एक्सिस है उसके चारों तरफ वो रोटेट करे, ये पॉसिबल नहीं है, इम्पॉसिबल। तो जब प्टोलेमी ने अलमेजिस लिखी तो उसमें ऑब्जर्वेशन को मैच करने के लिए उन्होंने अपने मॉडल डेवलप किए, मगर जब उसको एक्सप्लेनेशन का टाइम आया, उसको एक्सप्लेन करने का कि भाई ऐसा क्यों हो रहा है, प्लानिटरी हाइपोथेसिस उन्होंने लिखी एक्सप्लेन करने के लिए कि इसका कॉज क्या है, उसकी फिजिकल एक्सप्लेनेशन क्या है। तो फिजिकल एक्सप्लेनेशन में वो ये कह रहे हैं कि सर्कुलर मोशन में मेंटेन कर रहा हूं, मगर जब उनके प्लानिटरी मॉडल देखे जाते हैं तो सर्कुलर मोशन का वायलेशन हो रहा है, क्योंकि प्लैनेट सर्कुलर मोशन में नहीं जा रहे हैं, वो इलिप्टिकल मोशन में जा रहे हैं। तो ये वन ऑफ द फंडामेंटल प्रॉब्लम प्टोलेमिक एस्ट्रोनॉमी में थी, इसके अलावा भी कई प्रॉब्लम्स हैं मगर ये फंडामेंटल है, और इसी को मैं लेके जाना चाहूंगा आगे आला तक। तो आप समझ गए कि इक्वांट प्रॉब्लम ये है कि स्फेयर जो है, जो प्लैनेट्स हैं वो सर्कल की सेंटर एक्सिस के चारों तरफ मूव नहीं कर रहे हैं, वो एक ऐसी इमेजिनरी एक्सिस के चारों तरफ मूव कर रहे हैं जो सेंटर से पे नहीं है, सेंटर से ऑफसेट है, और ये फिजिकली इम्पॉसिबल। अब ये प्रॉब्लम आप समझ गए, अब हम चलते हैं आगे। तो ये प्टोलेमिक मॉडल था, जियोसेंट्रिक मॉडल। तो इसमें आप देखेंगे कि ये जो हिस्सा है वो अर्थ है, फिर ये मून है, लोना जिसको बोलते हैं, फिर मर्क्यूरी है, ये वीनस है, फिर मार्स और ये बाकी प्लानेट है, और फिर ये जो बाहर वाला है ये द सर्कल ऑफ फिक्स स्टार है, फिक्स स्टार्स जिसको ऑप्स कहते हैं। अब मैं इसकी डिटेल में नहीं जाऊंगा कि उनको मोशन कैसे आता है, क्योंकि अरिस्टोटल के हिसाब से वो अनमूव्ड मूवर से वो प्राइम मूवर को घुमाता है, प्राइम मूवर से फिर वो जो लास्ट का जो प्लानिट है उसका स्फेयर जो है जुपिटर, उससे फिर सैचुरन से मार्स, फिर मर्क्यूरी लेके अर्थ तक आता है।
और अर्थ मूव नहीं करती। तो ये एक जनरल इंफॉर्मेशन। फिर ये जो जो ट्रांसलेशन मूवमेंट जब शुरू हुआ, ये बैतुल हिकमा का एक जब क्लिप पिक्चर है, इसमें दिखा रहे हैं कि स्कॉलर सब काम कर रहे हैं। अब इस्लामिक एस्ट्रोनॉमी क्या थी? इस्लामिक एस्ट्रोनॉमी तो जो प्टोलमिक मॉडल में जो प्रॉब्लम थी इक्वाइंट की और अदर जो प्रॉब्लम थी, तो प्टोलमी आया था बीसी में, यानी ईसा अलैहि सलाम की जो ईस्वी चलता है बीसी, उससे बिफोर क्राइस्ट। तो तकरीबन 800 साल तक 900 साल तक जियोसेंट्रिक मॉडल जो है वो अनडिस्प्यूटेड मॉडल रहा प्लानिटरी मोशन को डिस्क्राइब करने का। मगर जब ट्रांसलेशन मूवमेंट से किताबें ट्रांसलेट होकर अरबी में आई इस्लामिक वर्ल्ड में, तब असल स्टोरी शुरू होती है। शेख इब्नुल हैतम, उन्होंने इस दौरान 9 टू 10 सेंचुरी के दौरान में एक क्रिटिक लिखी। वो क्रिटिक क्या थी? क्रिटिक थी प्टोलमिक मॉडल की, जियोसेंट्रिक मॉडल की। तो उन्होंने किताब लिखी अल मकाला फी हयातुल आलम, ट्रीटाइज ऑन द कॉन्फिगरेशन ऑफ द यूनिवर्स। फिर उन्होंने दूसरी जो किताब लिखी वो अशुकूक अला बतलमियूस, यानी डाउट्स अगेंस्ट प्टोलमी, यानी प्टोलमी की मॉडल्स में, प्लानिटरी थ्योरी में, जियोसेंट्रिक मॉडल्स में जो डाउट पहली बार इब्नुल हैतम ने क्रिएट किया, और उसके अंदर उन्होंने लिखा है ये सब प्रॉब्लम जो मैं आपको बता रहा हूँ, क्वांट प्रॉब्लम है, फिर मर्क्यूरी की प्रॉब्लम है, फिर रेट्रोग्रेड मोशन है मार्स का, वो सब डिस्क्राइब किए। तो मैं मकाला से गीता मकाला, उसमें उन्होंने कोट किया, मैं पढ़ता हूँ। सिंस दोज थ्योरीज दैट इज दोज विच पॉइंट टू द फॉर्म ऑफ द फिगर and the laws of the motion by means of proper observation and correct proofs are however based upon the motions of imaginary points on the circumferences of intellected circles according to what is demonstrated in those books of theirs which we have, and likewise those points are assigned by indication on their part but not explicitly to the surfaces of solid spheres which in fact are the things which have those motion on those points. It turned out that their theory in so far as they explained it was limited to those circles and points only. यानी कि इसमें ये बता रहे हैं कि जो ग्रीक एस्ट्रोनॉमी ने जो ऑप्स लिए हैं, उन लोगों ने स्फेयर को कंसिडर करने के बजाय सरफेस ज्योमेट्रिकल प्रूफ को इस्तेमाल किया, और जिसकी वजह से उनके अंदर बहुत सारे प्रॉब्लम्स आए। और फिर ये प्टोलमी के बारे में कहते हैं कि द अनडाउटेड ट्रूथ इज दैट देयर एग्जिस्ट फॉर द प्लैनेटरी मोशंस ट्रू एंड कांस्टेंट कॉन्फिगरेशन फ्रॉम व्हिच नो इम्पॉसिबिलिटीज और कॉन्ट्रडिक्शन फॉलो, दे आर नॉट द सेम एज द कॉन्फिगरेशन असर्टेड बाय प्टोलमी, एंड प्टोलमी नीदर ग्रास्प देम नॉट डिड ही अंडरस्टैंडिंग नॉट डिड हिज अंडरस्टैंडिंग गेट टू इमेजिन व्हाट दे ट्रूली आर। यानी ये कह रहे हैं कि प्टोलमी जो मॉडल डिस्क्राइब किए, इसके अलावा भी बहुत सारे मोशंस हैं, प्लानिटरी मॉडल हो सकते हैं जो प्टोलमी से ज्यादा अच्छे हैं, ऑब्जर्वेशन को डिस्क्राइब कर सकते हैं। और जो प्टोलमी ने मॉडल बनाए हैं वो उसको खुद ही समझ में नहीं आया कि उसने क्या बनाया है, और रियल में जो रियल यूनिवर्स है वो ऐसा नहीं है। ये इब्न अल हैतम 9th सेंचुरी में था। अब हम आते हैं शेख अल बैरूनी की तरफ। तो मिर्जा इंजीनियर जो है उसने क्या कहा था कि शेख अल बैरूनी ने कहा अपने जमाने में कि अर्थ जो है वो मूव कर रही है। अब मैं आपको बताता हूं कि शेख अल बैरूनी ने पूरा रिसाला लिखा है अर्थ की मोशन को रिफ्यूट करने के लिए, उसका रद्द करने के लिए। वो अपनी किताब अल बैरूनी इंडिया जो है, जब इंडिया में जब आए थे तो उसके पूरा एक उसके ऊपर किताब लिखी, उसमें वो लिखते हैं बिसाइड्स द रोटेशन ऑफ द अर्थ डज इन नो वे इंपेयर द वैल्यू ऑफ एस्ट्रोनॉमी एज ऑल अपीयरेंस ऑफ एन एस्ट्रोनॉमिक कैरेक्टर कैन क्वाइट एज वेल बी एक्सप्लेन अकॉर्डिंग टू दिस थ्योरी एज टू द अदर। यानी वही बात जो स्टीफन हॉकिंग ने कही है कि जो ऑब्जर्वेशनल डेटा है वो
दोनों तरीके किसी और मॉडल से भी बताए जा सकते हैं, बट देयर आर हाउएवर अदर रीजंस व्हिच मेक इट इम्पॉसिबल। अगर बहुत सारे अलग रीजन है जो अर्थ के मोशन को इम्पॉसिबल साबित करते हैं। दिस क्वेश्चन इज मोस्ट डिफिकल्ट टू सॉल्व। द मोस्ट प्रोमिनेंट ऑफ बोथ मॉडर्न एंड एंशियंट एस्ट्रोनॉमर्स हैव डीपली स्टडीड द क्वेश्चन ऑफ द मूविंग ऑफ द अर्थ एंड ट्राइड टू रिफ्यूट इट। We too have composed a book on the subject called Miftahul Ilmul Haya, Ilmul Haya. क्योंकि इस्लामिक वर्ल्ड में जो एस्ट्रोनॉमी है उसको एस्ट्रोलॉजी से अलग करने के लिए एक नई ब्रांच शुरू की गई जिसको इल्मुल हया कहते हैं, मिफ्ता इल्मुल हया। In which we think we have surpassed our predecessors, if not in the words, at all events in the matter. यानी फिजिकल एक्सप्लेनेशन, अर्थ मोशन को रद्द करने के लिए जो उन्होंने आर्ग्यूमेंट दिए हैं उसमें वो आगे निकल गए अपने प्रीडेसेसर से, यानी उनके जो पहले आए हैं और जो उनके मॉडर्न जमाने में लाइक इब्न हाइतम उनके जमाने के। तो मिर्जा इंजीनियर साहब को कोई बता दिए कि अलबैरूनी, शेख अलबैरूनी ने अर्थ मोशन को रिकॉर्ड करने के लिए पूरी किताब लिखी है। फिर हम आते हैं मरागा मूवमेंट। तो जब शेख अलबैरूनी, इब्न हाइतम वगैरह ने जब प्टोलेमी की क्रिटिक की, तो 11th सेंचुरी में जाकर एट द एंड ऑफ, जब ये 13th सेंचुरी शुरू हो रही थी, अजरबैजान में एक जगह है जो भी ईरान में है, मरागा, वहां पर एक ऑब्जर्वेटरी काम की गई जो अब उसको मरागा ऑब्जर्वेटरी कहते हैं, और जब वहां पर लोग काम करते हैं उसको मरागा मूवमेंट के स्कॉलर्स के नाम से जाना जाता है। तो उसके जो चीफ साइंटिस्ट थे वो थे शेख अत्तूसी। शेख अत्तूसी ने एस्ट्रोनॉमी पे कई किताबें लिखी, उसमें सबसे पहली किताब जो है और जो इम्पोर्टेंट किताब है वो अब तस्किरा फिल्मुल हया है। अब तस्किरा फिल्मुल हया मीन्स एस्ट्रोनॉमी पर उन्होंने किताब लिखी है। फिर तहरीर अल मजस्ती, मजस्ती अल मीन्स अल मजस्ती पर उन्होंने कॉमेंट्री लिखी। फिर उन्होंने जो ऑब्स है अल फलक उसकी एसेंशियल अंडरस्टैंडिंग पे, जुबदातुल इदराक, हयातुल अफलाक इस पर किताब लिखी। फिर जैसे उन्होंने कौन कौन सी प्रॉब्लम्स थी जियोसेंट्रिक मॉडल में उसको डिस्क्राइब किया, जैसे द इरेगुलर मोशन ऑफ द डिफरेंस ऑफ द मून, मर्क्यूरी, वीनस, मार्स, जुपिटर एंड सैटर्न, लैटिट्यूडनल डेविएशनल, लैटिट्यूडनल स्लांट ऑफ फॉर वीनस मर्क्यूरी, द ऑसिलेशन ऑफ द इक्वेटर्स ऑफ द डिफरेंट ऑफ वीनस एंड मर्क्यूरी एंड द बैक एंड फोर्थ ऑसिलेशन ऑफ द लूनार एपिसाइकल। सो ये सारी प्रॉब्लम प्टोलेमिक मॉडल में थी जिसकी क्रिटिक की है शेख अत्तूसी ने। उसके साथ ही उसी ऑब्जर्वेटरी में दूसरे जो साइंटिस्ट थे, एस्ट्रोनॉमर थे, जिन्होंने वो पूरी ऑब्जर्वेटरी को बनाया वो थे शेख मुहिद अल उर्दी। शेख मुहिद अल उर्दी ने उन्होंने एस्ट्रोनॉमी किताब लिखी जो उनकी जो फेमस किताब है वो किताबुल हया है। और फिर उन्होंने लिखा है रिसला फी आमाल कुरात अल कामिला, मींस उन्होंने फिर स्फीयर के बारे में किताबें लिखी हैं। अब देख रहे हैं कि प्टोलेमिक एस्ट्रोनॉमी पे क्रिटिक शुरू हुई कहां से, इब्न हाइतम से, अल बैरूनी से। अब जो प्रॉब्लम जो क्रिएट हुई है तो प्टोलेमिक एस्ट्रोनॉमी जो प्रॉब्लम थी अब उसको सॉल्व करने के लिए अब इस्लामिक एस्ट्रोनॉमर्स, ऐसा नहीं कि उन्होंने सिर्फ क्रिटिक लिखी है शेख अत्तूसी वगैरह ने, उन्होंने नए मॉडल डेवलप किए। अब मैं उसके आगे की तरफ आ रहा हूं। अब शेख मुईद अल उर्दी कहते हैं, अभी गौर से सुनिएगा, कि नो वन केम आफ्टर हिम द प्टोलेमी टू कंप्लीट दिस आर्ट इन अ करेक्ट फैशन एंड नो वन ऑफ द मॉडर्न्स एडेड एनीथिंग टू हिज वर्क और डिलीटेड एनीथिंग फ्रॉम इट बट रादर दे ऑल फॉलोड हिम। देयर वर सम थ्रू सच एज अबू अली बिन अल Haytham and Ibn al-Falah al-Maghribi who raised doubts but they produced nothing more than doubt. तो आप देख रहे हैं कि जो बाद में Ibn al-Haytham के जो स्कॉलर आए हैं उनको पता है कि Ibn al-Haya पे क्या काम हुआ है, क्या क्रिटिक हुई है Ptolemaic astronomy की, और वो मेंशन कर रहे हैं Ibn al-Haytham और al-Falah al-Maghribi को कि उन्होंने doubts क्रिएट किए मगर उन्होंने मॉडल क्रिएट नहीं किया अपने। अब आते हैं
यानी शायद अलोर्दू ने अपने खुद के मॉडल डेवलप किए हैं। अब क्योंकि मुझे इतनी डिटेल में नहीं जाना है, मैं आपको सिर्फ ओवरव्यू दे रहा हूँ क्योंकि मुझे आला हजरत पे आना है। फिर उसी में मरागा स्कूल में शामी ने शेख कुतुबुद्दीन शिराजी, शेख कुतुबुद्दीन शिराजी वो शख्स हैं कि जो शेख अत्तूसी के स्टूडेंट हैं, जिन्होंने शेख सुहरवर्दी, सोहरवर्दी सिलसिले के जो बुजुर्ग हैं, शेख सुहरवर्दी की किताब पर पूरी कमेंट्री लिखी है। इमाम इब्न हजर अस्कलानी, इमाम तहावी वगैरह ने इनके बायोग्राफी लिखी है और इनका बड़ा प्रेस किया है। और ये बहुत बड़े इस्लामिक स्कॉलर हैं और एस्ट्रोनॉमर भी। इन्होंने किताब लिखी निहायतुल इदराक फी दरियातुल अखलाक। फिर उन्होंने किताब लिखी अत-तोहफा शाहिया फी इल्म अल-हया। फिर इख्तियारत अल-मुज़फ़्फ़िया, मीन्स तीन किताबें उन्होंने लिखी। अब ये जब किताबें उन्होंने लिखी, इन्होंने इब्ने तूसी के मॉडल्स को और शेख अलूरदी के मॉडल्स को और उनकी मैथमेटिक्स को, क्योंकि शेख इब्ने तूसी ने प्टोलमी की जो अलमेजिस्ट है उस पर कॉमेंट्री लिखी, जो ऑक्लिड है, यूक्लिड जो मैथमेटिक्स का जायंट था उसकी यूक्लिड पे कॉमेंट्री लिखी, तो वो एस्ट्रोनॉमी के बहुत बड़े उस समय के चीफ साइंटिस्ट थे और मैथमेटिक्स के भी थे। तो उन्होंने थ्योरम्स भी इजाद की जिसको तूसी तूसी कपल कहते हैं, और जो शेख उर्दी थे उन्होंने थ्योरम इजाद की जिसको उर्दी लेम्मा कहते हैं। मैं आपको आगे बताऊंगा क्या चल रहा है। तो जो उनके स्टूडेंट है शेख इब्ने शिराजी इब्ने तूसी के, उन्होंने उन दोनों की थ्योरम का इस्तेमाल किया और उनके मॉडल्स का इस्तेमाल करके एक नया प्लानिटरी मॉडल लेके आए, क्योंकि ऑब्जर्वेशन उस समय में भी हो रहे थे। अलबत्तानी ने ऑब्जर्वेशन किए थे, जो एक इस्लामिक एस्ट्रोनॉमर है, अलबत्तानी को कॉपरनिकस ने अपनी किताब में कोट किया है, उसके ऑब्जर्वेशनल डाटा को उन्होंने लिया है। कॉपरनिकस की जो किताब है कॉमेंटेरियस और रिवोल्यूशनिबस ऑर्बियम सेलेस्टियम, तो इन लोगों के पास ऑब्जर्वेशनल डाटा थे, मगर ऑब्जर्वेशन को एक्सप्लेन करने के लिए अब देखें डिफरेंट डिफरेंट मॉडल क्रिएट किए जा रहे हैं, मगर अर्थ सेंटर में ही है, अर्थ नहीं घूम रही। तो देखिए यहां पे भी उन्होंने क्या कहा, पूरा तो मैं नहीं पढ़ूंगा, अब मैं यहां से पढ़ता हूं। मैं द यूनिफॉर्मिटी ऑफ द मोशन ऑफ द सेंटर ऑफ द एपिसाइकल कंपाउंडेड ऑफ टू मोशंस अबाउट अ पॉइंट अबाउट अ पॉइंट दैट इज सेपरेटेड फ्रॉम द सेंटर ऑफ द डिफरेंट आल्सो By the separation of the center of the epicycle from the center of the encompasser, however, this occurs together with the drawing near to and the moving away from the equant as desired. So, जो equant का जो problem है, जो शुरू से चला आ रहा है, वो एक बहुत बड़ा मुद्दा रहा और उसके बेस पर शायद कुतुबुद्दीन शिराजी ने अपने मॉडल जनरेट किए। अब हम आते हैं 14th सेंचुरी में। 14th सेंचुरी के सबसे बड़े जो इस्लामिक एस्ट्रोनॉमर थे शेख इब्ने शातिर। इब्ने शातिर ने जब 14th सेंचुरी में आए, उन्होंने क्या किया कि जो मराठा स्कूल जो थी पूरी इस्लामिक एस्ट्रोनॉमी की, मैंने कुछ एस्ट्रोनॉमर के नाम बताए हैं जो बहुत पॉपुलर हैं, उन्होंने उन सबका इस्तेमाल किया और एक फाइनल किताब लिखी। किस पे? किताब निहायत उसूल फी तशही अल उसूल, अ टेक्स्ट ऑफ फाइनल इंक्वायरी इन अमेंडिंग द एलिमेंट्स। एंड फिर उन्होंने अलजीज अल जदीद लिखी, में एस्ट्रोनॉमी के टेबल भी उन्होंने मॉडर्न उस जमाने के हिसाब से बनाई। तो ये जो किताब निहायत उसूल है, द फाइनल इंक्वायरी जो किताब है, ये बहुत इंपॉर्टेंट किताब है, क्योंकि ये किताब की जो डिस्कवरी हुई है वो 20th सेंचुरी में 1956 से करीब हुई है। अब इस किताब की इंपॉर्टेंस क्यों है? क्योंकि इन्होंने इस किताब में जो प्लानिटरी मॉडल बनाए हैं, सोलर के मॉडल, लूनार के मॉडल, मर्क्यूरी के मॉडल, वो मॉडल सेम टू सेम विद लिटिल बिट डिफरेंस ऑफ पॉइंट कॉपरनिकस ने अपनी किताब ऑर्बियम सेलेस्टियम में लिखे हैं, उनके प्लानिटरी मॉडल में डिटो कॉपी किया हुआ है, कॉपी किया है। मैं आपको आगे बताऊंगा क्या हुआ। ये जो मॉडल है आप देखें, अब इसमें आपको इक्वायर्ड नजर नहीं आ रहा,
इक्विवेलेंट नजर नहीं आ रहा है इसमें। तो देखिए इन्होंने किस तरीके से, इन्होंने शातिर ने अपना ये सोलर मॉडल है, ये जो सन की मूवमेंट है वो दिखा रहे हैं कि पेरिजी कैसे बन रहा है और एपोजी कैसे बन रहा है, देख रहे हैं। और ये जो लूनार का, लूनार मीन्स मून, मोशन ऑफ मून है, इसमें भी ईपी साइकिल है, ईपी साइकिल रिमूव नहीं हुई है, मगर ये आप याद रखें इब्ने शाती, ये दो मॉडल। और इसके अलावा मर्क्यूरी का मॉडल है। अब हम आते हैं मराघा मूवमेंट से, जो स्कूल है, मूवमेंट है पूरी, जो एक थॉट प्रोसेस है मराघा मूवमेंट, इसमें अर्थ की सेंट्रलिटी को, अर्थ नहीं घूमती है या जमीन साकिन है को मेंटेन रखा है, और उसके हिसाब से प्लानिटी मॉडल को डेवलप किया गया है। उसमें निजामुद्दीन हसन निसापुरी, ये निजामुद्दीन हसन निसापुरी कौन है, ये तफसीर गायबुल कुरान की जो तफसीर है निसापुरी सामने लिखी है। और इन्होंने तूसी की जो तहरीर अल मजस्ती है उसके ऊपर कॉमेंट्री लिखी है निसापुरी साहब ने, सीधे गायबुल कुरान के मुसन्निफ हैं। फिर है अली इब्ने मोहम्मद इब्न अल हुसैन अल जुर्जानी, ये 15 सेंचुरी में आए। फिर अब्दुल अली इब्ने मोहम्मद इब्ने हुसैन बिरजंदी, बिरजंदी ये 1528 में इनकी डेथ हुई है। फिर शेख शमसुद्दीन खफरी, ये भी 16 सेंचुरी में आए हैं। अब देखिए मैं 1550 तक आ गया। अब ये जो सेम प्रोसेस है, मूवमेंट है कि अर्थ सेंटर में है और ऑब्जर्वेशन के बुनियाद पर नए नए प्लानिटरी मॉडल डेवलप किए गए ताकि अर्थ को साकिन रखा जा सके और ऑब्जर्वेशन को डिस्क्राइब किया जा सके, और जो जो मॉडल जिन्होंने बनाए वो काम करते हैं, ऐसा नहीं है काम नहीं करते, उसके बेस पर उन्होंने एस्ट्रोनॉमी के टेबल बनाई है, प्लानिट की पोजिशन को डिस्क्राइब किया है, स्टार्स की पोजीशन को डिस्क्राइब किया है, कॉन्स्टेलेशन को डिस्क्राइब किया है। इसीलिए आप देखेंगे जो स्टार्स के जो नाम है उसमें 2/3 नेम अरबिक है, क्योंकि उन लोगों ने इतना काम किया। तो हम आते हैं ब्रिटिश इंडिया में, ब्रिटिश इंडिया में कौन, मुल्ला मोहम्मद जौनपुरी साहब, ये 16 सेंचुरी। फिर शरा तस्किरा तूसी बाय अल्लामा खिजरी, फिर शरा हिकमतुल आइन, ये हादिया सादिया, शरा मजस्ती बाय अल्लामा अब्दुल अली, शरा हिकमतुल आइन बाय मीर बुखारी, फिर मुफ्ताह मिफ्ताह रसद, फिर हदायकुन नुजूम, ये हदायकुन नुजूम जो किताब है ये राजा रतन सिंह ने 1841 में पब्लिश हुई है, ये 1831 1841 में, हदायकुन नुजूम राजा रतन सिंह ने, जो एस्ट्रोनॉमर थे। फिर अशमसुल बागीजा मुल्ला मोहम्मद मोहम्मद अल महमूद अल जौनपुरी, ये शमसुल बाजीगा उन्होंने लिखी हुई है। अब आपको हैरत होगी कि ये जितने भी मैंने ये चीजें बताई हैं, ये सारी चीजें, मैं ये इंडियन वालों की बात नहीं कर रहा हूं, जो ये सब है ये ऊपर मराठा मूवमेंट अल खफरी तक, इनकी जो काम है, इनके वर्क्स को जो एकेडमिक वर्ल्ड में हाईलाइट हुई है वो हुई है इस सदी में, आई मीन 1950 के बाद, शेख अत्तूसी से लेकर अल खफरी तक, ठीक है। ये 1950 के बाद में हुई है सारी इजादात, जब उनकी मैन्युस्क्रिप्ट को पढ़ा गया, उन पे गौर किया गया और मैन्युस्क्रिप्ट फाउंड की गई, ढूंढा गया, तब ये सब रिवोल्यूशन हुआ है। बाकी अभी तक एकेडमिक वर्ल्ड को जो इंडियन में ये जो है अल्लामा खिजरी, ये हिकमतुल आइन, हादिया सादिया, ये मॉडर्न एस्ट्रोनॉमी की किताब है जो कराची से छपी थी, हादिया सादिया, अरे मीर बुखारी साहब की शराह हिकमतुल आइन, मुफ्ताहुर रसद, ये सब किताबें ये आला हजरत ने अपनी फौज मुबीन में, अल कलिमतुल मुलहिमा में, अमोइन मुबीन में कोट किए हैं, ये सारी के सारी। पुटॉलमी से लेकर इब्न अल हैतम, इमाम शेख तूसी, शेख उर्दी, इब्न शातिर, अल निसापुरे, जुर्जानी, बिरजंदी, खफरी, मिफ्ताहुर रसद, हलाइकुन नुजूम, शराह हिकमतुल आइन, ये सारी की सारी जो किताबें आला हजरत ने 1920 के अंदर अपनी किताब में मेंशन करके इनके साथ में बहस की, इनके आर्गुमेंट पर
उनके आर्गुमेंट को कोट करके फिर उसका रेफ्यूटेशन, फिर उनकी तरफ से जवाब, फिर उनका रेफ्यूटेशन। आप समझ रहे हैं कि आला हजरत किस चीज को, किस मोमेंट को प्रेजेंट कर रहे हैं। वो ऐसा नहीं है आप लोगों की तरह, वहाबी और अहले हदीस की तरह कि एक कोट कहीं से पकड़ लिया और बोल के चल दिया। कभी एक कोई रिसाला लिखा है, रिसर्च पेपर या किताब, कि उसमें किस तरीके से एकेडमिक बहस में इन्वॉल्व होते हैं, कि शेख अतूसी ने क्या कहा था, उर्दी ने क्या कहा, अलामा बिरजिदी ने क्या कहा, जुर्जानी ने क्या कहा, अलामा खिजरी ने क्या कहा, हिकमतुल ऐन में क्या है, आदिया सादिया में क्या है, शमसे बाजीगा में क्या है, पढ़ा है कभी? आला हज़रत ने फौज मुबीन, मोइन मुबीन में और अल कलिमतुल मुल्हिमा में इन सब चीजों को एक साथ में लेके 1920 में, जब मॉडर्न वर्ल्ड को कुछ पता ही नहीं था कि इस्लामिक इकोनॉमी क्या चीज है, और आप आगे एक आयत उठा के और जिसको जो समझ में आ रहा है बोल रहा है। कोई एकेडमिक बहस के तरीका होता है, एक एक आर्ग्यूमेंट पर वो ये लेके आए, शेख तूसी ने क्या कहा था, बिरजिंदी ने क्या कहा था, ये होती है एकेडमिक बहस। आगे चलते हैं। अब रिजेक्शन ऑफ द अर्थ मूवमेंट, ऑब्जर्वेशन एंड फिलोसफी। हमें बताता हूं कि जो पूरा मराठा मूवमेंट था, मराठा मूवमेंट, अभी अब आला हजरत तो बताइए उसका कंक्लूजन क्या निकला। कंक्लूजन उसका बता रहा हूं। शेख तूसी ने पटोलमी से वो डिसएग्री हुआ और उन्होंने कहा, इट इज नॉट पॉसिबल टू एट्रीब्यूट द प्राइमरी मोशन टू द अर्थ। This is not, however, because of what has been maintained, namely that this would cause an object thrown up in the air not to fall to its original position, but instead it would necessarily fall to the west of it, or that this is caused the motion of whatever leaves the earth, such as an arrow or a bird, in the direction of the earth's motion to be slower, while in the direction opposite to it to be the faster. ये जो हमारे बरेलवी हजरात जो quote करते हैं, भाई इब्ने तूसी भी लिख रहे हैं और उसका रद्द कर रहे हैं और बता रहे हैं क्यों ऐसा नहीं होगा। फॉर द पार्ट ऑफ द एयर एडजेसेंट टू द अर्थ, यानी जो एयर जो है, जो एयर अर्थ के जो लेयर है उसके साथ में है, कुड कंसीवेबली कंफर्म टू द अर्थ मोशन, मतलब एयर वो अर्थ मोशन के साथ चलेगी, अलोंग विद व्हाट एवर इज जॉइंड टू इट, जस्ट एज द ईथर, ईथर मीन्स जो अपर एटमोसफियर जो अर्थ के बाहर है, confirms to the orb as evidenced by the comets. Now ये comets को लेके आए हैं बीच में, ये कब लिख रहे हैं, 12th century में, which move with its motion, rather, मगर it is on account of earth having a principle of rectilinear inclination that it is precluded from moving naturally with a circular motion. So ये जो argument है bird वाला या arrow वाला, ये साबित नहीं कर पाएगा कि अर्थ साकिन है। शायद तूसी दूसरा एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं कि क्योंकि अर्थ जो है उसके रेक्टिलिनियर इंक्लिनेशन, उसकी वजह से वो सर्कुलर मोशन में मूव नहीं कर सकता, वो या वो मूव ही नहीं कर सकता, वो ये कहना चाह रहे हैं। अब ये जो सेम आर्ग्यूमेंट है कॉमेट वाला, दिस कॉमेट का आर्ग्यूमेंट, ये साबित करने के लिए कि अर्थ मूव नहीं करती, ये सेम आर्ग्यूमेंट कोपरनिकस ने अपनी किताब में इस्तेमाल किया है, सेम आर्ग्यूमेंट कॉपरनिकस ने और भी सेलेस्टियम में। और ये आर्ग्यूमेंट जो एयर जो है वो अर्थ के साथ मूव करती है, आला हजरत ने शायद तूसी को ये कोट करके इस पे पूरी बहस की है, इस आर्ग्यूमेंट पर, जब वो एंशियंट आर्ग्यूमेंट पर आते हैं फौज मूवमेंट में, इस पर पूरी बहस की है। क्योंकि ये जो आर्ग्यूमेंट शेख अत्तूसी ने जो पेश किया 12th सेंचुरी में, इस आर्ग्यूमेंट पर 300 सालों तक बहस चली है इस्लामिक वर्ल्ड में, 300 सालों तक। जैसे अलामा शिराजी हैं, बिरजिंदी हैं, कुछ जी हैं, अलोंग विद अदर एस्ट्रोनॉमर इन्वॉल्व इन दिस डिबेट, ये सारे लोग इस डिबेट में इन्वॉल्व थे कि ये कैसे होगा। तो अलामा बिरजिंदी लिखते हैं, The question of the conformity of air to the earth's motion would not depend on whether or not the comets moved with the orb, since this was only brought up by Tusi as supporting argument, whose resolution would not be decisive one way or another. Means, जो अर्थ की कन्फर्मिटी है वो अर्थ मोशन के साथ डिपेंड करती है या नहीं करती,
अर्थ मोशन के साथ में अर्थ एयर मूव होती है कि नहीं होती है, ये कॉमेट्स के आर्ग्यूमेंट से प्रूव नहीं किया जा सकता। ये अलामा तूसी अपने आर्ग्यूमेंट को सपोर्ट करने के लिए बीच में लेके आए, तो यही कर रहे हैं शिराजी से लेकर पूछी था कि अर्थ नहीं मूव कर सकती और ये आर्ग्यूमेंट नहीं है। इसका मतलब ये है कि ये लोग अब ऑब्जर्वेशन की बात नहीं कर रहे, क्योंकि ऑब्जर्वेशन से तो उन लोगों ने प्लानिटरी मॉडल बना रखे थे अर्थ को सेंटर में रख के, अब पूरे ऑब्जर्वेशनल डाटा है उनके, जीज है, एस्ट्रोनॉमी के टेबल्स हैं, नमाजों के औकात उन्होंने निकाले हैं, प्लैनेट्स के पोजीशन उन्होंने निकाली है, ऑब्जर्वेशन का तो दूर तक सवाल ही नहीं है, इन लोगों ने ऑब्जर्वेशन को हटा दिया। और वही आर्ग्यूमेंट स्टीफन हॉकिंग ने बताया, उसका मतलब यह है कि जब हम अपने अर्थ की मूवमेंट की बात कर रहे हैं या सन की मूवमेंट की बात कर रहे हैं तो हम ऑब्जर्वेशन की बुनियाद पर हम कुछ नहीं कह सकते, ये फिलोसॉफिकल डिस्कशन है, फिलोसॉफिकल डिस्कशन। तो मिर्जा इंजीनियर और उनके जैसे बहुत सारे जो लोग हैं ना उनको समझ लेना चाहिए कि डिबेट क्या है, बिना डिबेट के समझे आ गए बोला कि आला हजरत ने ऐसा बोल दिया है, लोगों को गुमराह कर रहे हैं या मजाक उड़ रहे हैं, तुम्हें पता क्या है अभी आला हजरत की किताब के बारे में, जिस किताब को हिंदुस्तान के मुसलमानों के इल्म की दलील होना चाहिए था आप लोगों ने उसे ऐसे साइड इफेक्ट दिया, और आपको नाज यह है कि मॉडर्न साइंस ये साबित कर रही है, आप न्यूटन के और कॉपरनिकस के प्रेस करने वाले हैं, आला हजरत से क्या पढ़ी है, मैं आपको अभी आपको बताऊंगा कि आला हजरत ने किया क्या है। आगे चले, अब आते हैं हम कॉपरनिकन एस्ट्रोनॉमी पे। निकोलस कॉपरनिकस बाय 16th सेंचुरी, और आप देख रहे हैं जो मैंने यहाँ कोट किया था जो हमारे स्कॉलर्स थे ये 16th सेंचुरी तब, ये कॉन्टेम्प्रेरी भी हैं कॉपरनिकस के। कॉपरनिकस ने दो किताबें लिखी, कमेंटेरियस कमेंटेरियोलस एंड रिवोल्यूशन ऑफ ऑर्बियम सेलेस्टियम। अब कमेंटेरियोलस में कॉपरनिकस ने जियोसेंट्रिक मॉडल को फॉलो कर रहे, मगर फिर उन्होंने आर्ग्यू किया कि इसका अल्टरनेट एक्सप्लेनेशन हो सकता है कि नहीं हो सकता। अब सीधी बात है, इक्वांट का जो प्रॉब्लम था ना वो पूरे यूरोपियन हिस्ट्री में नहीं था, यूरोप में प्टोलेमी की क्रिटिक अवेलेबल ही नहीं थी। अब हम आप इस्लामिक वर्ल्ड की बात कर रहे हैं, आप हम वेस्टर्न वर्ल्ड की बात कर रहे हैं, क्योंकि इस्लामिक वर्ल्ड में इब्न हाइतम अल बरूनी वगैरह ने क्रिटिक शुरू कर दी थी, वैसी क्रिटिक वेस्टर्न वर्ल्ड में थी नहीं कि प्टोलेमी पे कोई क्रिटिक की जाए। अंदलुसियन जो इस्लामिक एम्पायर था उसके अंदर के मुसलमानों ने प्टोलेमी के खिलाफ किताबें लिखी थी, हम अंदलुसियन वाले पे नहीं जा रहे, हम अभी पैरेलल में वेस्ट और ईस्ट का बता रहे हैं आपको समझाने के लिए। तो कमेंटोरियल में उन्होंने बताया कि उन्होंने शायद इस वजह से वो सन को सेंटर में लेके आया और अर्थ को सन की जगह पे घूमने के लिए छोड़ दिया सन के चारों ओर। अब अगर ये पूछा जाए कॉपरनिकस से क्या वजह थी कि आपने अर्थ को सन की जगह पे रख के उसको आपने मूवमेंट दिला दी, क्या वजह थी, कोई सॉलिड वजह आपके पास, मैं आपको वजह बताता हूँ। वजह जो गोल्डस्टाइन ने, और मैंने भी वो किताब में कमेंटोरियल से पढ़ा कि द सजेशन टू मेक ऑल सिक्स प्लैनेट्स मूव अराउंड द सन इन ऑर्डर टू मेंटेन अ मॉडिफाइड फॉर्म ऑफ द डिस्टेंस पीरियड रिलेशनशिप, अब याद है डिस्टेंस पीरियड रिलेशनशिप, डिपेंडेड ऑन फाइंडिंग द पीरियड ऑफ द प्लैनेट्स अराउंड द सन रादर देन अराउंड द अर्थ, द ऑर्डर ऑफ द पीरियड ऑफ सैटर्न जुपिटर मार्स वाज नॉट इन डाउट। ये जो सन जुपिटर मार्स है ये प्रॉब्लम नहीं था, एंड सो It only seemed necessary to demonstrate that the heliocentric periods of the Venus and Mercury were less than a year, and that the period of Mercury were less than the period of Venus. It was this calculation of the periods of Venus and Mercury that I believe initially convinced Copernicus that he was right to construct the heliocentric system. Yani, 7 में से 5 planets छोड़ दिए, दो प्लैनेट पकड़े मर्क्यूरी और वीनस, उसकी सिर्फ रिवोल्यूशन है
उसकी जो कैलकुलेशन है उसकी बुनियाद, सिर्फ ये पहलू था उनके पास, सिर्फ ये, इसकी बुनियाद पर उन्होंने सर को सेंटर में से हटा दिया। ये कोई बहुत बड़ा रीजन नहीं है सन को सेंटर में लेके आने का, सिर्फ इसकी बुनियाद पर। अब कॉपरनिकस का ये जो आर्ग्यूमेंट है, आला हज़रत ने ये आर्ग्यूमेंट, अभी जो मैं बता रहा हूं कि ये गोल्डस्टाइन प्रोफेसर हैं, तो उन्होंने अभी 20th सेंचुरी में आके, मतलब एक डिकेड, मतलब 10 साल के अंदर में, या पिछले 40-50 साल के अंदर में ये बात सामने आई है कि वीनस और मर्क्यूरी की कैलकुलेशन की वजह से कॉपरनिकस ने सन को सेंटर में लेके आए। आला हजरत फौजे मुबीन में ये बात कॉपरनिकस के लिखते हैं, कोट करते हैं, डिस्कस करते हैं, उसकी क्रिटिक की आला हजरत ने, ये आर्ग्यूमेंट जो अभी हमारे सामने आए हैं, और आला हजरत 1920 में लिख चुके हैं ये बात कॉपरनिकस की। आपने क्या समझ के रखा आला हजरत को, आप ऐसे ही आ जाएंगे और क्रिटिक करने लगेंगे शायद मदद आसान की, आपको पता नहीं अभी, आगे चले। तो उन्होंने क्या किया कि देखिए सन को बीच में ले आए, मर्क्यूरी वीनस अर्थ मार्स जुपिटर सैटर्न, ये इनका सिस्टम है। अब इसके बाद आते हैं हम गैलीलियो द गैलीली गैलीलियो। अब गैलीलियो ने क्या, गैलीलियो ने एक चीज और ऐड की प्लानिटरी थ्योरी में, कॉपरनिकस की जो प्लानिटरी थ्योरी थी उसके ऊपर एक चीज और ऐड की। वो क्या किया कि जो ग्रेट सर्कल होता है जिसको सेलेस्टियल स्फीयर कहते हैं, जिसको हम जिस स्काई में हमको तारे नजर आते हैं, जो हम देखते हैं जो तारे नजर आते हैं, उसको अगर आप ड्रॉ करेंगे उनके फॉर्म में तो वो एक सर्कल बनेगा, तो सर्कल को सेलेस्टियल स्फीयर कहते हैं। ठीक है, इस्लामिक एस्ट्रोनॉमी और ग्रीक एस्ट्रोनॉमी उसको इमेजिनरी नहीं मानता था, उस सर्कल को इमेजिनरी मानता था। वो ये कहते थे कि ये ऑर्ब्स हैं, जो मैंने पहले डिस्कस किया, ऑर्ब्स, सॉलिड ऑर्ब्स जिसके अंदर प्लैनेट फिक्स्ड हैं, और वो ऑर्ब जो है वो मूव करता है, रोटेट करता है, और उसके साथ में प्लैनेट मूव करते हैं। तो उनके लिए जो ऑर्ब थे वो रियल एग्जिस्टेंस थे, रियल मौजूद, वजूद में थे, वो एग्जिस्ट करते थे। गैलीलियो ने क्या कहा कि ये जो सेलेस्टियल स्फीयर है ना, ये रियल में नहीं है, ये सिर्फ एक इमेजिनरी सर्कल है। अब मैं आपको पढ़कर सुनाता हूं। तो क्या, द होरिजोन इज द प्रोजेक्शन ऑन द स्फीयर ऑफ द विजुअल रे ऑफ एन अर्थली और नॉन अर्थली ऑब्जर्वर। द स्फीयर इज ओनली एन इमेजिनरी प्रोजेक्टेड स्फीयर, द सेंटर ऑफ विच इज नेसेसरीली इन द आई ऑफ एन ऑब्जर्वर। फिर क्या क्या कि जो जो ग्रेट सर्कल है, जो सेलेस्टियल स्फीयर है, उसका जो सेंटर है वो कोई ऐसा पॉइंट नहीं रखा, बल्कि वो ऑब्जर्वर के ऊपर छोड़ दिया कि अगर ऑब्जर्वर जहां पे भी है वही उसका सेंटर होगा, इसका ग्रेट सर्कल का। द पोल्स फॉर गैलीलियो आर डिटरमाइंड बाय द रोटेशन ऑफ द अर्थ अराउंड इट्स एक्सिस विद रिस्पेक्ट टू द इमेजिनरी स्फीयर। द सेलेस्टियल इक्वेटर, सेलेस्टियल इक्वेटर मीन्स जो स्फीयर को दो हिस्सों में बराबर में काटता है, बांटता है, इज अ ग्रेट सर्कल ऑफ द इमेजिन, अगेन इमेजिन projected sphere perpendicular to the axis of the earth. Finally, the ecliptic क्या है कि जो हम देखते हैं सन जब मूव करता है तो सन का जो रिवोल्यूशन है वो जिस ऑर्बिट में करता है उसको ecliptic कहते हैं। इस oblique, oblique means वो ऐसे नहीं है, वो inclined है with respect to the equator. Determined by the plane of translation of the earth around the sun. तो गैलीलियो ने ये किया। अब हम आते हैं टाइको ब्राहे की तरफ। अब टाइको ब्राहे क्या कह रहे हैं, अब आपने समझ लिया, आपने ग्रीक एस्ट्रोनॉमी समझ ली, आपने इस्लामिक एस्ट्रोनॉमी समझ ली, कॉपरनिकन एस्ट्रोनॉमी तक आ गए हम कि कॉपरनिकन ने क्या वजूद किया। अब देखें टाइको ब्राहे,
वेस्टर्न वर्ल्ड का एक बहुत बड़ा एस्ट्रोनॉमर था, ऑब्जर्वेशनल एस्ट्रोनॉमर। और कॉपरनिकस के जस्ट बाद में उन्होंने ऑब्जर्वेशन के बुनियाद पर कॉपरनिकस की जो थ्योरी थी, कॉपरनिकन जो सिस्टम था प्लानिटरी थ्योरी, उसको रद्द कर दिया और उन्होंने अपना खुद का एक प्लानिटरी मॉडल दिया, जैसा कि आप इसमें देख सकते हैं। तो इस प्लानिटरी मॉडल में क्या है, आप देखेंगे कि जो अर्थ है, अर्थ ये यहाँ पे अर्थ को सेंटर में है और अर्थ के चारों तरफ मून है, फिर सन उसके बाद में है और सन के चारों तरफ वीनस और मर्क्यूरी जा रहा है और ये सारा पूरा सिस्टम अर्थ के चारों तरफ मूव कर रहा है। यानी टाइको ब्राहे ने भी अर्थ को सेंटर में रखा। अब बताइए कि कॉपरनिकन एस्ट्रोनॉमी, कॉपरनिकन के जो दलाइल थे ऑब्जर्वेशन के, वो क्या क्या हुए, क्योंकि टाइके ब्राहे तो बहुत बड़ा एस्ट्रोनॉमर था, तो उसने कॉपरनिकस को रद्द कर दिया। अब आइए कि देखिए उन कॉपरनिकस ने क्या किया। कॉपरनिकस ने जो अपना मॉडल बनाया उसमें भी इक्वांट जो प्रॉब्लम थी वो कंसिस्टेंट रही, यानी वो सेंटर में नहीं रहा, ऑर्बिट के सेंटर में सन नहीं है आप देख सकते हैं, और यही प्रॉब्लम इब्न हैतम ने पॉइंट आउट की थी प्टोलमी के लिए, और जिसके जिसको रिमूव करने के लिए प्लानिटरी थ्योरीज डेवलप की गई इस्लामिक वर्ल्ड में, ये केपलर था। अभी रह जाते हैं सर आइजक न्यूटन। सर आइजक न्यूटन के कंट्रीब्यूशन क्या है, क्योंकि जब कॉपरनिकस ने प्लानिटरी मॉडल बनाया, जब कॉपरनिकस ने प्लानिटरी मॉडल बनाया कि अर्थ जो चारों तरफ जा रही है, तो कॉपरनिकस के पास में कोई वजह नहीं थी, कोई कॉज नहीं था कि अर्थ सन के चारों तरफ क्यों जाएगी, कोई उनके पास रीजन नहीं था। सेम चीज हुई गैलीलियो के साथ में और सेम चीज हुई केपलर के साथ में। तो सर आइजैक न्यूटन ने क्या कहा कि एक ग्रेविटेशनल फोर्स है, कि सन के अंदर ग्रेविटेशनल फोर्स है और अर्थ के अंदर भी ग्रेविटेशनल फोर्स है, तो इन दोनों के म्यूचुअल अट्रैक्शन की वजह से अर्थ जो है वो पीछे जा रही है, मतलब मोशन में घूम रही है। मगर सर आइजैक न्यूटन भी उसको सर्कुलर मोशन नहीं दे पाए, वो और इलिप्टिकल रही। तो अब ये जो डायग्राम आप देख रहे हैं, ये वाला, ये जो है वो जो मैथमेटिकल जो फॉर्मुलेशन था इसका, ग्रेविटेशनल फोर्स का, एम जी इजिकल जी एम एम डी स्क्वायर, इसको कैसे फॉर्मुलेट किया, उसमें उन्होंने ये डायग्राम का इस्तेमाल किया कि जो फॉल ऑफ मून है वो 1 सेकेंड में 1 mm होता है, और फिर ये डायग्राम बना के उन्होंने ग्रेविटेशनल लॉ को साबित किया। शेख अहमद अला खान ने ये डायग्राम जो न्यूटन का प्रिंसिपिया मैथमेटिशिया में न्यूटन ने लिया है, ये सेम तो नहीं है, आला हजरत ने वो डायग्राम पे ज्योमेट्रिकल मैथमेटिकल क्रिटिक की उस डायग्राम की फौज मुबीन के अंदर, सर आइजैक न्यूटन की डायग्राम की मैथमेटिकल क्रिटिक की है। अब ये जानिए आप कि जो अभी तक तो जो आपने ये सुना, तो इस्लामिक एस्ट्रोनॉमी का कॉपरनिकन एस्ट्रोनॉमी पे क्या इन्फ्लुएंस रहा। इन्फ्लुएंस ये रहा कि अब ये जो अभी इस डिकेड में, मतलब 40-50 साल में जो सामने आया है, तो ये कहते हैं स्कॉलर, द प्लानिटरी मॉडल्स फॉर लॉन्गिट्यूड इन द कॉमेंटेरियल्स आर ऑल बेस्ड अपॉन द मॉडल्स ऑफ इब्ने शातिब। Although the arrangement for the imperial planets is incorrect, while those for the superior planets in the revolutionary bus use the same arrangement as Urdi, Shaykh al-Urdi, and Shirazi's model, Allama Shirazi. And for the inferior planets, the smaller epicycles is converted into an equivalent rotating eccentricity that constitutes a correct adaptation of Ibn Shafi's model. In both the commentaries and the revolutionary bus, the lunar model is identical to Ibn Shafi.
And finally, in both works, Copernicus makes it clear that he was addressing the same physical problem of Ptolemy's models as his predecessor. It is obvious that with regard to these problems, his solutions were the same. The question, therefore, is not whether, but when, where, and in what form he learned of Moraga theory. So, जो लोग जो भी स्कॉलर्स हमारे मॉडर्न एस्ट्रोनॉमी बड़ा जिनको नाज है उसके आर्ग्यूमेंट को प्रपोज कर रहे हैं और उसकी बेस पर जो हमारे इस्लामिक एस्ट्रोनॉमर्स हैं शेख अहमद रज़ा समेत उनके डेमोनाइज कर रहे हैं, अब उनके पास क्या रहेगा? कुछ बचा अपने आर्ग्यूमेंट देने के लिए, कुछ बताने के लिए? क्योंकि कॉपरनिकस एस्ट्रोनॉमी की जो पूरी बुनियाद है वो मॉडल्स हैं, वो आर्ग्यूमेंट्स हैं, वो थ्योरम्स हैं जो इस्लामिक एस्ट्रोनॉमर्स ने कायम की। अब ये किसी के पास आर्ग्यूमेंट रह ही नहीं गया कि कॉपरनिकस एस्ट्रोनॉमी अपने आप में बहुत न्यू है और ऑब्जर्वेशन की बुनियाद पर अर्थ मोशन को रद्द किया जा सकता है। आगे चलते हैं, ये ऐसे ही और भी हैं, ये देखिए फिर आर्टिकल इस पे छपे हैं, द सोलर एंड लूनार थ्योरी ऑफ निशातिर अ प्री कॉपरनिकन कॉपरनिकन मॉडल। मतलब कॉपरनिकस से पहले एक कॉपरनिकस मॉडल किसका था? इब्न शातिर का। अब मैं आपको कोट करता हूं किसको? जॉर्ज एलिस को, ताकि ये बात बहुत क्लियर हो जाए कि ऑब्जर्वेशन के बुनियाद पर हम अर्थ मोशन को प्रूव नहीं कर सकते। पीपल नीड टू बी अवेयर दैट देयर इज अ रेंज ऑफ मॉडल्स दैट कुड एक्सप्लेन द ऑब्जर्वेशन। जॉर्ज एलिस जो बहुत बड़े कॉस्मोलॉजिस्ट हैं, एलिस आर्ग्यूज फॉर इंस्टेंस, आई कैन कंस्ट्रक्ट यू अ स्फेरिकली सिमेट्रिकल यूनिवर्स विद अर्थ एट इट्स सेंटर एंड यू कैन नॉट डिस्प्रूव इट बेस्ड ऑन ऑब्जर्वेशन। Elise has published a paper on this. You can only exclude it on philosophical grounds. In my view, there is absolutely nothing wrong in that. What I want to bring into the open is the fact that we are using philosophical criteria in choosing our models. A lot of cosmology tries to hide. So, modern astronomy, जो अपना मॉडल का सिलेक्शन कर रही है हेलियोसेंट्रिक का, सन सेंटर यूनिवर्स का, उसकी बुनियाद एस्ट्रोनॉमी, उसकी बुनियाद ऑब्जर्वेशन नहीं है, उसकी बुनियाद है फिलोसॉफिकल आर्ग्यूमेंट। और फिलोसॉफिकल आर्ग्यूमेंट एक से बढ़कर एक प्रोवाइड किए जा सकते हैं। शेख अहमद रज़ा खान अपनी किताब फौज़े मुबीन और अल-कलिमतुल मुल्हिमा में बोथ मैथमेटिकल मॉडलिंग और फिजिकल एक्सप्लेनेशन से ये प्रूव किया है कि जो कॉपरनिकन जो सिस्टम है और जो ग्रेविटेशनल को इंक्लूड करके मॉडर्न एस्ट्रोनॉमी जो फंडामेंटल बनाया है उसकी बुनियाद पर इतने सारे डाउट्स उसके अंदर क्रिएट किए हैं, इतने सारे जो डिफरेंट उसके कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं, तक 105 आर्ग्यूमेंट से शेख अहमद रज़ा खान ने उन सारी चीजों का रद्द किया है। बहुत फिलोसॉफिकल आर्ग्यूमेंट्स और मैथमेटिकल आर्ग्यूमेंट्स है, और वो आर्ग्यूमेंट इतने नए हैं कि उससे पहले वो आर्ग्यूमेंट डिस्कस नहीं किए गए। अब आप जरा देखें कि शेख अहमद रज़ा खान ने अभी तक जो आपने समझा कि ग्रीक एस्ट्रोनॉमी की जो टेक्स्ट है, इस्लामिक एस्ट्रोनॉमी के जो स्कॉलर्स थे, फिर कॉपरनिकन एस्ट्रोनॉमी के, कॉपरनिकस से लेकर न्यूटन तक, ये पूरा जो कंबाइंड नॉलेज है, इनके जो आर्ग्यूमेंट्स हैं, जो उन्होंने अर्थ मोशन, पहली बात अर्थ मोशन के लिए कोई आर्ग्यूमेंट दिया ही नहीं, उन्होंने प्लानिटरी मोशन पर बहस की है क्योंकि कॉजल एक्सप्लेनेशन तो था ही नहीं उनके पास। तो उन्होंने, आला हजरत ने उस किताब में फौज़े मुबीन अल-कलिमतुल मुल्हिमा में
इन सारे आर्ग्यूमेंट को कोट किया है, डिस्कस किया है, उसकी क्रिटिक की है, उस पर डाउट किए हैं, उस पर नया एक अपना फिलोसॉफिकल एक्सप्लेनेशन प्रोवाइड किया है। अब आप बताओ, जो भी आला हजरत क्रिटिक करने वाले हैं, अगर आपको ये पूरी हिस्ट्री ऑफ एस्ट्रोनॉमी, इस्लामिक एज वेल एज वेस्टर्न, अगर ये पता है, तब तो आप इन्वॉल्व होइए डिबेट में कि आखिर में मामला क्या चल रहा है। अगर आपको पूरी मैथमेटिकल एक्सप्लेनेशन है, जो मॉडल्स हैं, उसके बारे में पता हो, तब आप इस डिबेट में इन्वॉल्व होइए और आला हजरत क्रिटिक कीजिए। जो फिलोसॉफिकल आर्ग्यूमेंट है जो कॉपरनिकस ने दिए हैं, आला हजरत सर न्यूटन की प्रिंसिपिया मैथमेटिक ज्योमेट्रिकल जो प्रूफ है मैथमेटिक्स की, उन पे क्रिटिक किए फॉर्म विन के ऊपर। आला हजरत ने गैलीलियो की थ्योरी ऑफ टाइट की क्रिटिक की है, वेट की क्रिटिक की है, ग्रेविटेशनल लॉ की क्रिटिक की है, रिपल्सन फोर्स की क्रिटिक की है, केपलर के जो प्लानिटरी लॉ है उसकी क्रिटिक की है, अल्लामा तूसी के फिलोसॉफिकल आर्ग्यूमेंट की क्रिटिक की है, प्टोलमी के आर्ग्यूमेंट की क्रिटिक की है, और फिर उन्होंने अपनी जो एक प्लानिटरी विजन है, अपना जो एक वर्जन है इस्लामिक एस्ट्रोनॉमी का, वो पेश किया है, वो बुनियाद है कुरान से, इन्नल्लाह युमसिकु समावात वल अर्ध अन तज़ूला से। तो इतना सारा जो नॉलेज था पिछली सदियों का, आला हजरत अपनी किताब में वो जमा कर दिया है। ऐसी बात नहीं की है, उसको एकेडमिक बहस कहते हैं। वो क्या हाई लेवल की बहस है? आला हजरत की शुरुआत जो फौज मुबीन की है वो है न्यूटन फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन। फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन से शुरुआत की है। मैं आपको सिर्फ एक एग्जांपल दे देता हूं, क्योंकि टाइम काफी हो गया तो इतना वक्त नहीं है कि मैं डिटेल में जाऊं। तो पहले ये बता दूं कि आला हजरत ने इस मुद्दे पर, द इश्यू ऑफ फर्स्ट मोशन पर, चार किताबें लिखी हैं। पहली किताब जो उन्होंने प्रोफेसर एफ पोर्टा के रद्द में लिखी थी, मोइने मुबीन, वो किताब बाद में कंपाइल हुई, पहले वो एक अखबार में उसका रद्द लिखा था। फिर दूसरी किताब उन्होंने फौज मुबीन लिखी। अब फौज मुबीन ही में जब वो आर्ग्यूमेंट नंबर 80 पे पहुंचे, 80 पर, तो वहां से एंशियंट फिलोसफी और एस्ट्रोनॉमी की बहस निकल गई। तो फिर एंशियंट एस्ट्रोनॉमी की क्रिटिक करने के लिए उन्होंने अल कलिमतुल मुलीमा जो तीसरी किताब लिखी, और फिर उन्होंने चौथी किताब नुज़ुल आयते फुरकान लिखी, जिसमें उन्होंने कुरान और हदीस से यह साबित किया है कि साकिन। अब इसके अंदर जो फौज मुबीन, इसके अंदर इतने सारे टॉपिक पर उन्होंने बहस की है, प्योर फिजिक्स, इनर्शिया, पावर सेंट्रलाइजेशन, वेट, अट्रैक्शन, सर्कुलर मोशन, रिपल्शन, हैवीनेस, इंक्लिनेशन, फ्री फॉल, वैक्यूम, प्रेशर, डेंसिटी, कंपोजिशन ऑफ मोशन ऑफ एयर विद द अर्थ, रिलेटिव मोशन, द लॉ ऑफ अट्रैक्शन, टाइड, विंड स्पीड डायरेक्शन, अर्थ रोटेशन इन ऑर्बिट एंड एक्सिस, इश्यू ऑफ ग्रेट सर्कल, इश्यू ऑफ द एग्जिस्टेंस ऑफ स्काई, प्रॉब्लम इक्विनोक्स, बहुत सारे। इस किताब को हिंदुस्तान के मुसलमानों के लिए एक एक दलील होना चाहिए था, हिंदुस्तान के मुसलमानों के लिए एक दलील होना चाहिए था इस किताब को, मगर वारे किस्मत कि इस उम्मत ने इस्लाम का जो लास्ट पॉलीमैथ है शेख अहमद रज़ा खान, उसको इस तरीके से इग्नोर किया है कि जिसका सिला हम भुगत रहे हैं आज भी। अगर ये सब किताबें अगर हम ट्रांसलेट कर चुके होते, अपने कौम को बता चुके होते, तो उनकी साइंस के लिए, टेक्नोलॉजी के लिए, एस्ट्रोनॉमी के लिए, साइंस के जो उनका एक दाव होता, जो अभी इस चीज पर अटका हुआ कि सारी चीजें अंग्रेजों ने की हैं, वो कितने बादल छट जाते, वो कितनी चीजें साफ साफ नजर आ जाती, कितने सारे। अब मैं आपको एक कोट करता हूं आला हजरत की किताब में से। अब वो कहते हैं मॉडर्न साइंस का कॉन्सेप्ट पहले वो बयान करते हैं। वो कहते हैं, एक्चुअली देर इज नो इनहेरेंट नेचुरल इंक्लिनेशन ऑफ लीनिंग डाउन और राइजिंग अप और स्लीपिंग फॉरवर्ड और बैकवर्ड। ऑन द कॉन्ट्रेरी, दे हैव द टेंडेंसी ऑफ सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर।
by nature which is the resistant to the motion and the defended to a great extent against the coercive force. This ये जो simple है वो first law of motion है कि body rest में रहती है until unless ये कोई external force लगे तो जब वो move होगी तो वो straight line में होगी. तो ये modern science का ये Newton का law है. फिर दूसरी जगह आधा आदत quote करते हैं modern science की बात. If the bodies are composed of atoms, Newton explained it as such that they are very small bodies and from their very creation they are by their natural trait prone to motion, heavy, hard and unbreakable. अभी देख contradiction दिखी है. Newton's के जो first law of motion है उसमें ये है कि body rest में रहेगी until unless के external force लगाया जाए. मगर Newton ने जब मैंने ये statement पढ़ा आला दत्त का modern science वाला कि their very creation they are by their natural trait prone to motion, heavy, hard and unbreakable. तो मैंने न्यूटन की किताब निकाली ऑप्टिक्स और उसके अंदर न्यूटन ने बाकायदा ये मेंशन किया है कि जो एटम है वो प्रोन टू मोशन है, हैवी और हार्ड है. ये बात मुझे नहीं पता थी, ये मुझे आला जैसे पता लगी कि न्यूटन ने एटम के बारे में ये सब दिया था. अब सीधी बात है अगर एटम बाय नेचर प्रोन टू मोशन है तो फिर जो फर्स्ट लॉ जो दिया है कि वो रेस्ट में रहेगा और एक्सटर्नल फोर्स चाहिए उसको मूव करने के लिए, ये तो एकदम कॉन्ट्राडिक्ट हो रहा है. क्योंकि अगर वो प्रोन टू मोशन है तो एक्सटर्नल फोर्स की जरूरत होता है रोकने के लिए, ना कि मूव करने के लिए. इसी तरह फर्स्ट लॉ के ऊपर उन्होंने सवाल उठाया और फिर उसको आगे जाके बहुत तगड़ी बहस की इसके ऊपर. ऐसे ही जो ग्रेट सर्कल है सेलेस्टियल स्फीयर, मॉडर्न एस्ट्रोनॉमी उसके बारे में बोलती है कि बोथ दी सर्कल्स आर इक्विवेलेंट, यानी सेलेस्टियल इक्वेटर और इक्लिप्टिक, ये बोथ दी सर्कल्स आर इक्विवेलेंट, बोथ ऑफ देम आर ऑन वन एंड द सेम सेंटर एंड बोथ आर द स्फीयर ऑफ वन एंड द सेम ग्रेट स्फीयर. फिर आला हजरत ने यह कहा कि तुम मॉडर्न एस्ट्रोनॉमी ये भी कहती है कि जो जो ऑर्बिट ऑफ सन है वो सर्कुलर नहीं है, वो इलिप्टिकल है. अगर वो इलिप्टिकल है तो पहली बात कि वो ग्रेट सर्कल नहीं हो सकती, दूसरी बात एक स्फीयर के अंदर दो ग्रेट सर्कल हो नहीं सकते, तीसरी बात फिर उन्होंने ज्योमेट्रिकल प्रूफ से ये बताया कि अगर दो सर्कल हैं और उन दोनों का सेंटर अलग है तो वो एक दूसरे को कट नहीं कर सकते इक्वल पार्ट में, और अगर दो सर्कल इक्वल हैं तो अगर कट करेंगे उनका सेंटर एक जैसा नहीं होगा. तो इन्होंने आला हजरत ने इसकी क्रिटिक चार तरीके से की है और यूक्लिड की जो प्रोपोजिशन है उसको साथ में लेके आए. तो शेख अहमद रज़ा खान रहमतुल्लाह की जो फौज मुबीन और अलकलमतुल मुलहिमा जो बहस है, हमें और ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा इसके, अब मैं आपको सिर्फ उनकी प्लानिटी हाइपोथेसिस बताऊंगा, पर उससे पहले मैं कुछ बातें बता देना चाहता हूं. अब मिर्जा गुलाम अहमद इंजीनियर ने यह कहा कि आला हजरत ने जो अर्थ का वॉल्यूम है उसको कैलकुलेट नहीं किया है. अब मैं आपको बताता हूं कि आला हजरत ने वो अर्थ का वॉल्यूम भी कैलकुलेट किया है. फौज मुबीन के अंदर ही
ये इसमें टाइम लग रहा है खुलने में। या सो ये खुल नहीं रहा है, मगर मैं आपको रेफरेंस बता देता हूँ। ये रेफरेंस है जो इंग्लिश ट्रांसलेशन में से बताता हूँ मैं, वो है पेज नंबर 120 पे, फौज़े मुबीन का जो इंग्लिश ट्रांसलेशन है उसके अंदर आला हजरत ने सन का वॉल्यूम जो है वो कैलकुलेट किया है, वो है 109.509 टाइम्स ऑफ द डायमीटर ऑफ द अर्थ। ये आला हजरत ने कैलकुलेट किया है। मैं ये शेयर ही कर देता हूँ, ये रहा, ये देखें, ये इट इज 109.1 डायमीटर ऑफ अर्थ एंड द बल्क ऑफ द सन इज इक्वल टू द वॉल्यूम ऑफ 13,13,001 अर्थ। ये पूरी कैलकुलेशन है उसकी, और उन्होंने ये जो सन का वॉल्यूम जो कैलकुलेट किया है उस वो अपनी किताब में से रेफर किया, उन्होंने किताब लिखी है अल हनिया नमीन फिल माई अल मुस्तदिर, उनकी अपनी लिखी हुई किताब है, उसका रेफरेंस है, उन्होंने बताया कि उन्होंने ऑलरेडी कैलकुलेट कर रखा है। तो ये भी जो मिर्जा इंजीनियर का जो कमेंट था वो भी गया कि आला धन्यवाद का वॉल्यूम क्रिएट कैलकुलेट नहीं किया। अब हम आते हैं जो लास्ट हमारी बहस है आयत यूनुस के। अब आयत यूनुस जो इन अल्लाह यूनुस की समावात वल अर्द अन तज़ूला, उसके अंदर मिर्जा अहमद मिर्जा इंजीनियर ने और उनके जो साथी उसी मेंटालिटी के लोग हैं उन्होंने कहा कि यूमसिक का जो अल्फाज है वो बर्ड के लिए भी आया हुआ है। अब बर्ड देखो, बर्ड उड़ती रहती है, फिर भी आया है, सही बात, मगर आपको पता नहीं है। मेरी जो रिसर्च है पीएचडी की वो नेचर इंस्पायर्ड ड्रैग डिटेक्शन डिवाइसेस है, तो मेरा बर्ड्स पे, मछलियों पे और एनिमल्स पे ना मेरी बड़ी रिसर्च है। आपने लगता है बर्ड पे गौर नहीं किया, बर्ड के जो मोशन कई तरह के होते हैं, एक क्रूज मोशन होता है, एक लैंडिंग होता है, टेक ऑफ होता है, फिर अपने टिप विंग जो टिप्स होती है उसका कैसे इस्तेमाल करते हैं, और फिर एक मोशन होता है होवरिंग, यानी जो अपनी जगह पे खड़ा होकर सिर्फ पंख मारता रहता है मगर वो मूव नहीं होता। और ये जो मूव नहीं होता आगे, आला हज़रत ने फौज़े मुबीन में इस बात को लिखा है, डिस्कस किया है। आपको क्या लगता है कि आप कुछ नया ये चीज लेके आए हैं? ये आर्ग्यूमेंट जो आपने बताया है कि अर्थ मूवमेंट जो रिवोल्यूशन वो कर रही है चारों तरफ, तो भी ये यूमसिक की आयत के तरह हो सकती है, उसको बयान कर सकती है। आपने शायद आला ने यही किताब पढ़ी मिर्जा इंजीनियर ने, नुज़ूल आयत फुरकान में यही एक्सप्लेनेशन एक साइंसदा साहब ने, प्रोफेसर साहब ने आला दर्द को लिख के भेजा था। इस आयत का मतलब ये भी हो सकता है कि अर्थ महवर में घूम रही है मगर वो हट नहीं रही है अपने दयार से। आला हजरत ने उस आयत की एक्सप्लेनेशन में पूरा रिसाला लिखा है, नुज़ूल आयत फुरकान, बस सुकून जमीन व आसमान, और उसमें हदीस से और लुगात से ये साबित किया है। आप यूमसिक को लोगे बैठे हैं, आला अंतुजुला की बात कर रहे हैं। ये बात क्लियर हो गई, समझ आ गई आपको? ऐसे ही ना उठा लिया करें कोई टेक्स्ट कहीं से। और दूसरी बात, इसी आयत में ही तो इस्लामिक एस्ट्रोनॉमी का राज छुपा है, कि जैसे मैं आपको बता चुका हूं कि जिनको ये फलक बोलते हैं ऑप्स लास्ट ऑफ सेलेस्टियल स्फीयर, ग्रीक एस्ट्रोनॉमी इसको सॉलिड मानता था और बोलता था कि ये रिवॉल्व कर रहे हैं, ठीक, और वो रिवोल्यूशन से फिर नीचे नीचे नीचे, इसको अपूल आशरा कहते हैं, इंटेलिजेंस से अपनी हर स्फेयर की अपनी एक इंटेलिजेंस है और उसके हिसाब से वो मूव कर रहा है। यही बात इस्लामिक एस्ट्रोनॉमी ने भी मान ली कि वो मूव कर रहा, ये हो गई एक बात। मगर जो मॉडर्न एस्ट्रोनॉमी है वो सिरे से ऑप्स के एग्जिस्टेंस को मानती ही नहीं, वो बोलती इमेजिनरी है, ये इमेजिनरी पॉइंट है, इसकी कोई लिमिट नहीं है स्काई की, तो स्काई मानते ही नहीं है, स्काई मानते ही नहीं है। अब आयद यूमसिक में
जमीन से पहले आसमान का जिक्र है, इन अल्लाह युमसिकु समावाति वल अर्ध। तो आप जो हुक्म लगा रहे हैं ना वो दोनों पे लगाएंगे। अगर आप ये कह रहे हैं कि अर्थ घूम रही है तो आपको ऑब्स को भी फलक को भी घूमता हुआ मानना पड़ेगा। अगर अगर आप ये मान रहे हैं तो आप मॉडर्न साइंस के खिलाफ जा रहे हैं, क्योंकि मॉडर्न साइंस तो मानते ही नहीं सीरियस एग्जिस्टेंस, तो वो मूवमेंट क्या मानेगी। सही, अगर आप ये कह रहे हैं कि नहीं हम सिर्फ अर्थ को घूमता मानेंगे और हम स्काई को सिर्फ ये मानेंगे कि वो इमेजनरी है, फिर तो आप तो कुरान का रद्द कर रहे हैं, क्योंकि कुरान दोनों के लिए बात कर रहा है यमसिकन तुजला में। तो कुरान के हिसाब से जमीन और आसमान समावास से यहाँ जन्नत मुराद नहीं है, जमीन और आसमान दोनों साकिन है। और इन लोगों की तरह वहाबी और अहले हदीस की तरह आला दर ख्याल नहीं करते हैं, जब वो कोई चीज पेश करते हैं उसमें लिखते हैं कि शायद के डिफरेंट इंटरप्रिटेशन हो सकते हैं। और उन्होंने ये बात लिखी है कि इन्नल्लाह युमसिकु समावात वल अर्ध अंतज़ुला के इंटरप्रिटेशन हो सकते हैं, मगर जो मोस्ट डेफिनेट इंटरप्रिटेशन है जो इमाम राजी वगैरह ने जो लिया है इमाम तबरी वो सब यही है कि अर्साकिन है। और फिर हदीस से उन्होंने कोट किया है हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद की रिवायत से, उनके स्टेटमेंट से कि जमीन और आसमान दोनों साकिन है। तो अब दोनों को लेके चले ना, आसमान जमीन एक हुक्म में दोनों पे लगाएं, या तो आप दोनों को साकिन माने कि दोनों को मूव करें। अब एक को मूव करेंगे एक को नहीं करेंगे तो आप मॉडर्न साइंस के खिलाफ जा रहे हैं और कुरान के खिलाफ जा रहे हैं। आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह हिस्ट्री ऑफ एस्ट्रोनॉमी में वो पहले शख्स हैं जिन्होंने कैटेगोरिकली ये डिनाई किया कि जो आसमान है वो मूव कर रहा, जो फलक है वो मूव कर रहा। उन्होंने इस आयत की बुनियाद पर कुरानिक एस्ट्रोनॉमी जो प्लानिटरी थ्योरी है उसकी बुनियाद रखी और उसमें लिखा जमीन और आसमान दोनों साथ हैं। तो इस तरीके से वो अपने पूरे जो प्रीडिसेसर्स हैं, पहले के जो बुजुर्ग हैं जो एस्ट्रोनॉमर्स हैं, उनके खिलाफ गए इस मसले पर कि एग्जिस्टेंस ऑफ स्काई पर। और सिमिलरली वो वेस्टर्न और मॉडर्न एस्ट्रोनॉमी के खिलाफ गए कि जो सेलेस्टियल स्फीयर को, अफलाक फलक को, स्काई को जो एग्जिस्टेंस मानते ही नहीं है सिरे से, उनके खिलाफ गए और बोला कि नहीं वो एग्जिस्ट करती है। तो शेख अहमद रज़ा खान को जुमसिक वाली आयत से दलील लेकर इस्लामिक एस्ट्रोनॉमी की बुनियाद रख रहे हैं, और आप है कि उस आयत से बता रहे हैं कि इसका मतलब ये है। अब वैसे ही आप ये लोग वो आयत कोट करते हैं कुल्लुन फी फलक नियत बहुन, इस आयत के हिसाब से तो प्लानिटी मॉडल बनेगा ही नहीं, कौन सी मोशन की बात कर रहे हैं इसमें। और जब समुंदर में कोई चीज चलती है ना तो उस पर गौर और फिक्र किया करें, ऐसा नहीं कि वो एक ही तरह के मोशन होते, कई तरह के मोशन होते हैं उसमें। तो कुछ भी लॉजिक आप लगा रहे हैं, कुछ भी लॉजिक। तो आला हजरत की जो प्लानिटरी थ्योरी है जिसको कंप्लीट कुरानिक प्लानिटरी थ्योरी कहा जा सकता है वो मैं बताता हूं आपको कि मैंने इसको नाम दिया है द पोस्टुलेट्स ऑफ अहमद रज़ा एस्ट्रोनॉमिक थ्योरी। ये बेस्ड ऑन कुरान है, हदीस, कुरान और हदीस है। उसका पहला फंडामेंटल लॉ क्या है, द अर्थ इज स्टेशनरी बट नॉट एट द सेंटर ऑफ द यूनिवर्स, वो सेंटर में नहीं है। दूसरा, द सन रोटेट्स अराउंड द अर्थ ऑन अ सेंटर विच इज 3116052 माइल ऑफसेट फ्रॉम द सेंटर ऑफ द यूनिवर्स। द सन एंड मून floats in the sky like a fish is in the river. This float does not follow from the attraction. कि वो अट्रैक्शन की वजह से मूव कर रही है, ये नहीं है। और जो एक इन्वेंशन की है कि द मोशन ऑफ द सन इज नॉट ड्यू टू द स्काई, रादर स्काई स्टेशनरी। तो आला हजरत ने जो
बुनियाद ली है। शायद वो आपने स्क्रीन नहीं देख पाई है, शेयर करता हूँ। ये जो पोस्टुलेट है, दैट इज स्टेशनरी नॉट सेंटर, वो ऑफसेट है 331,00,000 माइल्स फ्रॉम द सेंटर ऑफ यूनिवर्स। द सन एंड मून आर फ्लोटिंग एंड द मोशन ऑफ द सन इज नॉट ड्यू टू द स्काई। स्काई की वजह से सन मूव कर रहा है ऐसा नहीं है, जबकि स्काई स्टेशनरी है और वो रियल एग्जिस्टेंस है। और ये जो फलसफा है कि स्काई स्टेशनरी है, मूव नहीं करती, ये एस्ट्रोनॉमी, एंशियंट एस्ट्रोनॉमी, इस्लामिक एस्ट्रोनॉमी, मॉडर्न एस्ट्रोनॉमी सबके सबसे अलग हटके एक नया आला हज़रत रहमतुल्लाह ने व्यू दिया है। तो अभी तक जितने भी एलिगेशन जिन लोगों ने लगाए थे वो सारे हमने उसका रद्द कर दिया है। और अगर हम चाहें तो हम इसकी और डिटेल में जा सकते हैं। हम आपको ग्रेट सर्कल की, इक्विनॉक्स की, टाइट थ्योरी की, वेट की, प्रेशर की और जो ग्रेविटेशनल लॉ है उसकी क्रिटिक कैसे की है, रिपल्सन लॉ की कैसे क्रिटिक की है, फिर अंशन एस्ट्रोनॉमी में जाकर, अल कलीमतुल मुल्हिमा में जाकर, फिलासफर्स की, तहफ़ुत अल फिलासफा में इमाम गजाली तक की क्रिटिक से डिसएग्री किए हैं, इमाम राजी से डिसएग्री किए हैं, इब्ने तैमिया से डिसएग्री किए हैं। और ये प्रूव किया है कि उनका एक जो एक विजन है प्लानिटरी थ्योरी का बिल्ट ऑन कुरान और हदीस, उसको साबित किया है मैथमेटिक्स और फिलोसॉफिकल और फिजिकल आर्ग्यूमेंट से, मॉडर्न साइंस के आर्ग्यूमेंट से। और शेख अहमद रज़ा खान इस्लामिक वर्ल्ड में ऑलमोस्ट वो शायद पहले बंदे जिन्होंने एटम की बुनियाद को साबित किया है। अल कलीमतुल मुल्हिमा में जो लास्ट बहस है, 31st जो बहस है, वो जुज अल्लज़ी ला यता जज़्ज़ा पे है, यानी एटम का वजूद मुमकिन है या नहीं है। क्योंकि जब तक आइंस्टाइन ने ब्रोनियन मोशन के थ्रू 905 में ये कॉन्सेप्ट नहीं दिया था कि एटम का बुनियाद है, तब तक वेस्टर्न वर्ल्ड नहीं मानता था उसको, एक मैथमेटिकल रियलिटी मानता था, एग्जिस्टेंस नहीं मानता था। आला हज़रत ने कुरान की आयत से पहले ये कोट किया कि एटम का वजूद मुमकिन है, क्योंकि ऑल द इस्लामिक थ्रू आउट इस्लामिक हिस्ट्री इस पर बहस होती रही है कि हो सकता है नहीं हो सकता। आला ने कहा हो सकता है, वो एनर्जी से फिर एटम को तोड़ा जा सकता है। और फिर आला हज़रत ने सिर्फ ऐसा नहीं कुरान की आयत दे दी, उसकी मैथमेटिकल बहस की है, पूरी मैथमेटिकल बहस की एटम के वजूद पर। और ऐसे ही 31 टॉपिक्स पर बहस आला हज़रत ने अल कलीमतुल मुल्हिमा में की है। अल कलीमतुल मुल्हिमा को अगर आप मैच करना चाहें तो वो सिमिलर है इमाम गजाली के तहफ़ुत अल फ़लासिफ़ा के। इमाम गजाली ने अपने वक्त में फिलासफर्स के 20 जो सेंट्रल डॉक्ट्राइंस हैं उनकी क्रिटिक की थी, 20। आला हज़रत ने 31 जो मॉडर्न साइंस और एंशंट साइंस दोनों के मिला के 31 कॉन्सेप्ट की रख किया है। तो जिस शख्स ने इस टॉपिक पर लिखकर तमाम खोई हुई जो बहसें थी, क्योंकि वेस्टर्न स्कॉलर और इस्लामिक स्कॉलर जो बड़े मॉडर्न हैं, जो ये कहते हैं कि इल्मुल कलाम जो है वो इस्लामिक वर्ल्ड से पिछले 5 सालों से खत्म हो गया था, इमाम अहमद रज़ा खान वो पहली हस्ती है कि जिन्होंने वो सारी चीजें जो 500 साल में लॉस्ट हो चुकी थी, जिस पर बहस नहीं की जा सकती थी और जो वेस्टर्न साइंस से मरूब हो चुके थे, जिनके पास आर्ग्यूमेंट नहीं थे कि वेस्टर्न साइंस से मुकाबला कैसे किया जाए, उनकी प्रोग्रेस से कैसे मुकाबला किया जाए, उनकी एस्ट्रोनॉमी से, उनकी मैथमेटिक्स से, उनकी फिलोसफी से, आला हजरत ने ना सिर्फ कि ये सारी मैथमेटिक्स, ये सारी एस्ट्रोनॉमी, ये सारी फिजिक्स खुद से 4 दीवारी के अंदर सीखी, उनका कोई टीचर नहीं था, उनको किसी ने सिखाया नहीं ये सब नॉलेज, जैसे रामानुजन है वो जीनियर, उसने भी किसी से नहीं सीखा था। आला हजरत ने, रामानुजन ने सिर्फ मैथमेटिक्स सीखी थी, आला हजरत ने इतने सारे फन खुद सीखे। और फिर कॉपरनिकस की, न्यूटन की और जितने भी स्कॉलर अभी तक गुजरे हैं इस फील्ड में जिन्होंने लिखा है, उनसे बहसें की, उनकी क्रिटिक की और अपना एक पुरानी जो एक पर्सपेक्टिव है कुरान का, जो प्लानिटरी मॉडल का, प्लानिटरी थ्योरी का, उसको सामने लेके आए। इब्न अल हैतम ने प्टोलमिक एस्ट्रोनॉमी पर डाउट क्रिएट किया था, शेख अहमद रज़ा खान ने इन किताबों के थ्रू मॉडर्न एस्ट्रोनॉमी पर बहुत बड़ा डाउट क्रिएट कर दिया है। उन्होंने कॉपरनिकस
थ्योरी पे और न्यूटन के एक्सप्लेनेशन में इतना क्रिटिक किया, इतना डाउट क्रिएट किया है कि इस पे तो पिछले 100 साल से अगर ट्रांसलेट हो जाती तो इस पे तो पूरा काम होना चाहिए था, इसके ऊपर तो बहसें होनी चाहिए थी। इस्लामिक एस्ट्रोनॉमर्स की एक फौज तैयार होनी चाहिए थी जो इब्ने तूसी और उर्दी और इनकी तरीके से आगे काम ले जा सके, मगर क्या हुआ, आपने फतवेबाजी करके, आपने उनको डेमोनाइज करके, बदनाम करके, जो इस्लाम का लास्ट पॉलीमैथ है, लास्ट पॉलीमैथ, उसको इस तरीके से साइड कर दिया कि उसकी वो सारी नॉलेज, उसकी सारी जिद्दोजहद मुसलमानों को इन चीजों से बचाने के लिए और उनको मॉडर्न एस्ट्रोनॉमी के सामने खड़ा करने के लिए जो उन्होंने लिखी, उसको ही साइड में कर दिया। ये क्या जुल्म किया है हिंदुस्तान के मुसलमानों ने, हिंदुस्तान के स्कॉलर्स ने, हिंदुस्तानियों के साथ, पूरे इस्लामिक वर्ल्ड के साथ में। और आपने क्या कॉन्ट्रीब्यूशन कर दिया जो क्रिटिक करने बैठे हैं। आप न्यूटन के अलावा क्रिटिक कर सकते हैं, आप न्यूटन की ज्योमेट्री प्रिंसिपिया मैथमेटिक्स को पढ़ के समझ सकते हैं, क्रिटिक दूर की बात है। कॉपरनिकस ने ऑर्बियम सेलेस्टियम के ऊपर पेज में लिखा, जिसको ज्योमेट्री नहीं आती वो इस किताब को पढ़े भी ना, आप क्रिटिक करेंगे, आपको ज्योमेट्री समझ में आ जाती है। हिंदुस्तान में, पूरे साइंस वर्ल्ड में शायद अहमद रजा खान जैसा पॉलीमैथ मैथमेटिशियन नहीं गुजरा है, बॉन्ड मैथमेटिशियन। उन्होंने मैथमेटिक्स पे किताबें लिखी, एस्ट्रोनॉमी पे किताबें, एस्ट्रोलॉजी पे किताबें, ज्योमेट्री पे किताबें, स्फेरिकल ट्रिग्नोमेट्री पे किताबें, अरिथमेटिक पे किताबें, नंबर्स पे किताबें, एस्ट्रोनॉमिकल टेबल क्रिएट किए हैं इन थ्योरीज के बुनियाद पर। उन्होंने प्लैनेट के लोकेशन फाइंड आउट किए हैं, नमाजों के औकात निकाले हैं, रमजान का टाइम टेबल निकाला है, काबे की डायरेक्शन निकाली है, जियोग्राफी पे बहस की है। ये सारी चीजें उस पॉलीमैथ ने आपके सामने ला के रख दी, एक नमूना बन के खड़ा हो गया पूरी एस्ट्रोनॉमी के सामने, मॉडर्न साइंस के सामने, मगर आप लोग उसको सामने नहीं लेके आए और आप क्रिटिक करने बैठते हैं कि उन्होंने ऐसा कह दिया, उन्होंने ऐसा कह दिया, क्या कह दिया, आपको समझ में आई है कुछ जो उन्होंने ऐसा कह दिया। आपको ये सारी मैंने जो अभी हिस्ट्री बताई है, पता है आपको ये सब क्या हुआ है हिस्ट्री में, जो आप एक टेक्स्ट पकड़ के बैठ गए और वो भी झूठ फैला रहे हैं, कौम को गुमराह कर रहे हैं। अगर आला हजरत ने किताबों को अगर सही तरीके से बयान किया होता ना मॉडर्न वर्ल्ड, और जो पढ़े लिखे ना हंसते नहीं, वो रश्क करते कि हमारे अंदर ऐसा साइंटिस्ट गुजरा है, वो रश्क करते हमारे अंदर ऐसा पॉलीमैथ गुजरा है, ऐसा स्कॉलर गुजरा है। मगर मुझे शिकवा उनके खिलाफ है, उनसे नहीं है, मुझे बरेलवी लोगों से शिकवा है, सुन्नियों से, कि उन लोगों ने क्या किया। उन लोगों ने आला हजरत तहमुल्ला को सिर्फ एक हदाई के बख्शिश तक लिमिटेड रख दिया, उनकी जो असल किताबें हैं वो पढ़ने थी अंदर ट्रांसलेट भी। अल कलिमतुल मुलहिमा में आला हजरत ने लिखा है कि ये किताब मैंने इसलिए लिखी है कि जो तलबा हैं वो इन दोनों किताबों को गौर से पढ़ें और इनको समझे, ताकि वो मॉडर्न साइंस और फिलोसफी की जो जो उनके डाउट्स हैं, जो उनकी हॉलोनेस है, जो उनकी फंडामेंटल बुनियाद में जो हिलाव है उसको समझ सके। आला हजरत कौन से तलबा की बात कर रहे हैं कि जो फौज मुबीन समझ सके, जो अल कलिमत मुलहिमा की बहसें समझ सके, कौन से लेवल, कौन से तलबा की बात कर रहे हैं वो, कि कौन से लेवल के तलबा की बात कर रहे हैं, कि कौन से स्टूडेंट से जिनकी अहमद रजा साहब बात कर रहे हैं कि जो फौज मुबीन की मैथमेटिकल बहसों को समझ सके, उसकी फिजिकल बहसों को समझ सके, इब्ने तूसी को पढ़ सके, अल्लामा उर्दी को पढ़ सके, इब्ने शातिर को पढ़ सके, इब्ने हैतम को पढ़ सके, स्फेरिकल ज्योमेट्री को पढ़ सके, ट्रिग्नोमेट्री को पढ़ सके, इल्मुल कलाम की बहसों को पढ़ सके, फाइल और फाइल मुख्तार के डिफरेंस को समझ सके। जो जो आला आदमी रिसर्च गैप जो प्रोवाइड किए हैं, रिसर्च गैप अपनी किताबों में, वो रिसर्च गैप निकालने में आदमी को एक एक साल लग जाता है पीएचडी के अंदर। ऐसे रिसर्च गैप निकालना, किसी के अंदर डाउट निकालना कोई आसान काम है। और वहां भी देवबंदी लोग क्या करते हैं, पूरी किताब पढ़ लेंगे और उसमें से एक वर्ड पकड़ के बैठेंगे, इन्होंने ये लिख दिया, और पूरी किताब को इग्नोर कर देंगे, पूरी किताब को। आला हजरत ने एक इस्लामाइजेशन ऑफ नॉलेज का एक बुनियाद डाली,
द फाउंडर ऑफ दिस थिंग्स, मगर हमसे क्या किया, हम हमारे नौजवानों के साथ में तो एक खेल हो गया ना। अब जो चीजें वेस्टर्न वर्ल्ड के जो हिस्टोरियंस है, एस्ट्रोनॉमी के हिस्टोरियंस, जो चीजें हमारे सामने लेके आ रहे हैं कि कोपरनिकस ने यहां से लिया, यहां से ये लिया, मैथमेटिक्स में ये चीज यहां से आई, आला हजरत वो अपनी किताबों में बयान कर चुके, उससे बहस कर चुके, क्यों नहीं वेस्टर्न वर्ल्ड में आला हजरत को जानते एकेडमिक फील्ड में, क्यों नहीं इंट्रोड्यूस किया? और आला हजरत कौन से स्टूडेंट्स की बुनियाद रखना चाहते हैं कि जो इस लेवल के साइंटिस्ट हो, तो इस लेवल के एस्ट्रोनॉमर हो कि जो उन बहसों को समझ सके। मगर हमने कुछ नहीं किया, हमने सिर्फ उनको हदाय के बख्शिश तक समेट कर रख दिया। तो ये थी एक छोटी सी हिस्ट्री शेख अहमद रज़ा खान रहमतुल्लाह की क्रिटिकल इंपॉर्टेंस के ऊपर इस वर्ल्ड में। आज भी हमें जरूरत है कि उनकी जो ये किताबें, इनको ट्रांसलेट किया जाए, ताकि इस्लामिक वर्ल्ड को, पूरे वर्ल्ड को समझ में आए कि आला हजरत ने अपनी घर की चार दीवारी में बैठकर इन उमूर में महारत हासिल कर ली थी। और वो दौर था 1920 और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का, जब इल्म सबको दस्तियाब नहीं था, वो बहुत एलिट क्लास लोगों के पास था, किताबें नहीं लोगों के पास में थी। और उस वक्त आला हजरत ने स्फेरिकल ज्योमेट्री पे किताबें लिखी, और जितनी भी उन्होंने दलाइल दिए हैं एस्ट्रोनॉमिकल प्रूफ, उन्होंने अपनी किताबों से दिए हैं, स्फेरिकल ज्योमेट्री की, अरिथमेटिक की। न्यूटन से बहस करना आपको आसान काम लगता है, कभी प्रिंसिपिया मैथमेटिक्स है ना, उसको खोल के देखिएगा एक बार, पूरी मैथमेटिक्स से भरी पड़ी है, समझ नहीं आएगी वो। मगर जो शख्स उनसे बहस कर रहा है, आप उसको बोला शिया है तो रावजी है तो ये है तो वो है, कुछ भी मतलब, कुछ भी। अगर रिप्यूट करने का इतना ही शौक है ना, रिसाला लिखो, एक किताब लिखो इस लेवल की, और जाओ अरब के स्कॉलर से उस पर दस्तखत करवा के लेके आओ, तब मानेंगे। अगर हम क्रिटिक करने पे आए, आपकी आपकी क्रिटिक में इतना दम नहीं है, दम नहीं है इतनी आपकी बातों में, आपकी क्रिटिक में, जो आप मिर्जा इंजीनियर जैसे लोग गुमराह कर रहे हैं कौम को, और ये बता ऐसे नहीं कि हम कंपेयर कर रहे हैं, तुम हो कंपेयर करने के लायक, तो इमाम गजाली के बारे में कहते उनकी बुजुर्गी चली जाएगी, बुजुर्गी चली जाएगी उनकी। तुम्हें पता है इमाम गजाली कौन है, जिनके आर्ग्यूमेंट पर आज क्वांटम फिजिक्स और क्वांटम फील्ड थ्योरी पर बहस हो रही है, कि उन्होंने उस समय में ये बात कही थी। तो अपने है ना इल्म को ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना चाहिए किसी को। अल्लाह ताला फरमाता है कुरान में, हर इल्म वाले से बढ़कर एक इल्म वाला है। आपने क्या समझ के रखा है, मैदान इल्म में आला हजरत, मैदान इल्म में आला हजरत आपके दादा हैं, ये याद रखिएगा। मुल्के सुखन की शाही तुमको रजा मुसल्लम, जिस सिमत आ गए हो सिक्के बिठा दिए हैं। अब इंशाल्लाह किसी आगे हम लेक्चर में, वो इंग्लिश लेक्चर हम इंग्लिश में करेंगे इंशाल्लाह, तो उसमें हम डिटेल में फौसा मुबीन पर बहस करेंगे, उनके आर्गुमेंट पर, और फिर अलकलमतुल मुल्हिमा के कुछ आर्गुमेंट्स हम आपके सामने पेश करेंगे। ये लेक्चर सिर्फ इसलिए था कि आपको समझ में आ सके कि क्रिटिकल इंपॉर्टेंस क्या है शेख अहमद रज़ा खान की, आज की दुनिया में क्या क्रिटिकल इंपॉर्टेंस है। आज भी इन किताबों फौसा मुबीन और अलकलमतुल मुल्हिमा पे काम करने की जरूरत है, इसको आम करने की जरूरत है, इसको समझने की जरूरत है, ताकि इस पे आर्टिकल लिखे जा सके, इन पे थीसिस लिखी जा सके, इन पे बुक लिखी जा सके। इंशाल्लाह बहुत जल्द इमाम अहमद रज़ा खान प्लेटफॉर्म की तरफ से पहली किताब जो हम लोग पब्लिश करेंगे, द लास्ट पॉलीमैथ ऑफ द इस्लामिक वर्ल्ड, उसमें आपको आला हज़रत एक नए नजरिए से आपको देखने को मिलेगा, जो अभी तक आपने नहीं देखा है। फिर इसी तरीके से आला हज़रत की एस्ट्रोनॉमी पे जो दूसरी किताब है, इंशाल्लाह नेक्स्ट ईयर मैं पब्लिश करूंगा, द रिवोल्ट अगेंस्ट मॉडर्न एस्ट्रोनॉमी, उसमें बहुत डिटेल से बहसें आएंगी इन सब चीज़ों की इंशाल्लाह। तो आज के लिए बस इतना ही, और आपसे हर से कि आप इस चीज़ को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, हमारे उलमा तक पहुँचाएँ और यूथ तक पहुँचाएँ, ताकि उन लोगों के बात समझ में आए, अपने ही बंदे के साथ में इतना जुल्म क्यों, ये सही नहीं।
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.